ଏଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର 2018 ର ପେପରଟା, ଠିକ୍ ଅଛି? 2018 ର ପେପରଟା, ତ ସେଇଟାକୁ ଆଜି ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିବା। ତ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର ୱାନ୍ରୁ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଯେମିତି ଆପଣମାନେ କରନ୍ତି ଅପସନ୍କୁ ଦେଖିବେନି, ଠିକ୍ ଅଛି? କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଦେଖିବେ, କପି ପେନ୍ରେ ସଲ୍ଭ କରିବେ ଆଣ୍ଡ ଆନ୍ସର୍ କହିବେ କେତେ ଆସୁଛି। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଣ୍ଡ ଟ୍ରାଏ କରିକି କୁହନ୍ତୁ ଏହାର ଆନ୍ସର୍ଟା କେତେ ଆସୁଛି। ଓକେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମକୁ ଦେଲା ରାଇଟ୍ ଦ ଏନ୍ଥ ଟର୍ମ ଅଫ୍ ଦ ଏପି, ଠିକ୍ ଅଛି? ଆମକୁ ଗୋଟେ ଏପି ଦିଆହେଇଛି, ଏପି ସିରିଜ୍ଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି। ତ ଏଇ ଏପି ସିରିଜ୍ର ଏନ୍ଥ ଟର୍ମଟା କ'ଣ ଆସିବ କୁହନ୍ତୁ। ବହୁତ ସିମ୍ପଲ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ଅଛି। ତ ଏଇ ଏପି ସିରିଜ୍ର ଏନ୍ଥ ଟର୍ମଟା ଆମେ କେମିତି ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରିବା? ଦେଖନ୍ତୁ ସବୁଥିରେ ଆପଣଙ୍କର 1/m ଆପଣଙ୍କର କମନ୍ ରହିଛି, ତ 1/m ଯଦି ଆମେ ବାହାରକୁ ନେଇଯିବା ତ ଆମକୁ କ'ଣ ମିଳିବ ସିରିଜ୍? ଆମକୁ ମିଳିବ 1 1+m, 1+2m ମିଳିବ। ତ ଏମିତି ଆମକୁ ମିଳିବ। ତ ଏଇଠୁ ଆମେ କ'ଣ ବାହାର କରିପାରିବା? ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଠୁ ଆମେ ବାହାର କରିପାରିବା ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମଟା କ'ଣ ଆସିବ, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମଟା କ'ଣ ଆସିବ? ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମଟା ଆସିବ 1+(n-1)×m। ଇଣ୍ଟୁ ଏମ୍, ଦେଖନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ସେକେଣ୍ଡ ଟର୍ମରେ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ସେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଏମ୍ ଅଛି, ଥାର୍ଡ ଟର୍ମରେ 2ଟା n ଅଛି। ତ ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମରେ କ'ଣ ହେବ? n-1m ଆସିବ, ତା ସହିତ 1/m ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ m×(n-1)+1/m। ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଆମର ଏନ୍ଏଥ୍ ଟର୍ମ, ଠିକ୍ ଅଛି? ଅପସନ୍ ଏ ରେ ଦିଆହେଇଛି। ତାପରେ ଆସିଯାଆନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆମକୁ କ'ଣ ଦିଆ ହେଲା? ଦେଖନ୍ତୁ ଫଙ୍କସନ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା, f(x)=sin(x) ଇଜ୍ ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି ଇନକ୍ରିଜିଂ ଇନ୍ ଦ ଇଣ୍ଟରଭଲ, ଠିକ୍ ଅଛି? sin(x)ଟା କେଉଁ ଇଣ୍ଟରଭଲରେ ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି ଇନକ୍ରିଜିଂ ହେବ? ସିମ୍ପଲ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା, ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି ଇନକ୍ରିଜିଂ ମାନେ ଗ୍ରାଫ୍ଟା ଆପଣଙ୍କର ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଯାଉଥିବ, ଆଉ ଡିକ୍ରିଜିଂ ମାନେ ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଯାଉଥିବ। ତ ତାକୁ ହିଁ କୁହାଯାଏ ଇନକ୍ରିଜିଂ ଆଣ୍ଡ ଡିକ୍ରିଜିଂ। ତ ଏଇଠୁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ sin(x)ର ଗ୍ରାଫ୍ ତ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଡ୍ର କରି, ଠିକ୍ ଅଛି? sin(x)ର ଗ୍ରାଫ୍ ଜାଣିଛନ୍ତି ନା ସମସ୍ତେ? ତ sin(x)ର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଜିରୋରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ? ଜିରୋ ହେଇଯିବ। π/2ରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ? π/2ରେ ଆପଣଙ୍କର 1 ଆସିବ, ଏଣ୍ଡ ପାଇରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ? ପାଇରେ 0 ହେଇଯିବ। ତ ଗ୍ରାଫ୍ଟା କିଛି ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ। ସେମ୍ ଟୁ ସେମ୍ ଏପଟ ସାଇଡ଼୍ରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଯିବା ତ ଏଠି ଆମକୁ ମିଳିବ କ'ଣ? -π/2। ତ -π/2ରେ କେତେ ଆସିବ? -1 ଆସିବ, ଏଣ୍ଡ -π/2ରେ ସେଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ? 0 ହେଇଯିବ। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମକୁ ସେ କହିଛି କି ଗ୍ରାଫ୍ଟା କେଉଁଠି ଆମର ଇନକ୍ରିଜିଂ ହେବ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ -1ରୁ ନେଇକି 1 ଭିତରେ, ମାନେ ଏଇ ଯେଉଁ ଲାଇନ୍ଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ରିଜିଂ ଲାଇନ୍ଟା ସୋ କରୁଛି କି ନାହିଁ? ଇନକ୍ରିଜିଂ ଲାଇନ୍ଟା ଶୋ କରୁଛି। ତା ମାନେ sin(x)ଟା କେଉଁ କେଉଁ ଭ୍ୟାଲୁରେ ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ରିଜିଂ ଶୋ କରୁଛି? ଦେଖନ୍ତୁ -π/2ରୁ ନେଇକି π/2 ଭିତରେ ଇନକ୍ରିଜିଂ ଶୋ କରୁଛି। ତ ଏଇଟାକୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆମେ ଜେନେରାଲ ଫର୍ମରେ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା? ଦେଖନ୍ତୁ 2nπ -π/2, 2nπ +π/2, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଥାର୍ଡ଼ଟା ଆପଣଙ୍କର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଇଯିବ। ବୁଝି ଆସିଲା? ଓକେ, ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ। ସୋ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଭିଜିବଲ୍ ହେଉଛି ନା? ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ମୁଁ ଜୁମ୍ କରିଦେଉଛି ଆଉ ଟିକେ। ସୋ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, 3 ନମ୍ବର, 2 ନମ୍ବର୍ସ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଆର୍ ସିଲେକ୍ଟେଡ୍ ସକ୍ସେସିଭ୍ଲି ୱିଦାଉଟ୍ ରିପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ଇନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଫ୍ରମ୍ ଦ ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ 1 to 10। ଦ ପ୍ରୋବାବିଲିଟି ଦ୍ୟାଟ୍ a/b ଇଜ୍ ଏନ୍ ଇଣ୍ଟିଜର୍, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ସେ କହିଲା ଆମେ 2ଟା ନମ୍ବର୍ସକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା, ଠିକ୍ ଅଛି? ଏ ଆଣ୍ଡ ବି 2ଟା ନମ୍ବର୍ସକୁ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା। କେଉଁଥିରୁ? 1 to 10 ଯାଇକି ଆମକୁ ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ ଦିଆହେଇଛି, ତ ସେଇ ଭିତରୁ ଆମେ 2ଟା ନମ୍ବର୍ସକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା। ତ ସେ କହୁଛି ଯଦି ଆମେ ଏ ଆଉ ବିକୁ ୱିଦାଉଟ୍ ରିପ୍ଲେସମେଣ୍ଟରେ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ a/b ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ ଆସିବାର ପ୍ରୋବାବିଲିଟି କେତେ ହେବ, ଠିକ୍ ଅଛି? a/b ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ ହେବାର ପ୍ରୋବାବିଲିଟିଟା କେତେ ହେବ, ସେଇଟା ସେ ଆମକୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ପଚାରିଲା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, 1ରୁ ନେଇକି ଯଦି ଆମେ 10 ଯାଇକି ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ାକ ନେବା, ଠିକ୍ ଅଛି? ଏ ଗୋଟେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ନମ୍ବର ନେବା, ବି ଗୋଟେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ନମ୍ବର ନେବା, ତ ଆମକୁ ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ କେତୋଟି ମିଳିବ, ଠିକ୍ ଅଛି? ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ କେଉଁ କେଉଁ କେସ୍ରେ ମିଳିବ? ଦେଖନ୍ତୁ ସବୁ ନମ୍ବର ଗୁଡ଼ାକୁ ଯଦି ମୁଁ କ'ଣ କରିବି, 1 ଦ୍ୱାରା ଡିଭାଇଡ୍ କରିଦେବି, ତ ମୋତେ କ'ଣ ମିଳିବ? ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିଯିବ, ଠିକ୍ ଅଛି? ତାମାନେ 1 ପାଇଁ ଆମକୁ ଟୋଟାଲ୍ 10, ସରି, 1 ପାଇଁ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଟୋଟାଲ୍ ଆମକୁ 9ଟା ଇଣ୍ଟିଜର୍ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ, ଠିକ୍ ଅଛି? କାହିଁକି ନା ଏ ଆଉ ବି 2ଟା ଆମେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଡିଫରେଣ୍ଟ ନମ୍ବର ନେବା, ତାମାନେ 1ଟାକୁ ଆମେ 2 ଥର ତ ନେଇପାରିବାନି, ତ 1/1 ଆମକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବନି, ଠିକ୍ ଅଛି? ତ ଆମକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ 2/1, 3/1, 4/1, ତ ଏଇସବୁ ଆମକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ, ଲାଷ୍ଟ ଯିବ 10/1 ଯାଇକି। ତ 1 ପାଇଁ ଆମକୁ 9ଟା ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିପାରୁଛି। ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା 2 ପାଇଁ, ତ 2 ପାଇଁ ଆମକୁ ଇଣ୍ଟିଜର୍ କେଉଁ କେଉଁ ମିଳିବ? ଦେଖନ୍ତୁ 4/2 ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ ଆସିଯିବ, ଏଣ୍ଡ ନେକ୍ସଟ କ'ଣ ଆସିବ? 6/2 ଗୋଟେ ଆସିବ, 8/2 ଗୋଟେ ଆସିବ, 10/2 ଗୋଟେ ଆସିବ। ତ ଟୋଟାଲ୍ ଆମକୁ 4ଟି ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିଯିବ 2 ପାଇଁ। ତାପରେ 3 ପାଇଁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ, 3 ପାଇଁ ଆସିବ 6/3, 9/3, ତ ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ 2ଟା ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିଯିବ। 4 ପାଇଁ ଯଦି ଦେଖିବେ ସେଇଟା ଆସିବ 8/4, ତ ଏଠି ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିଯିବ। 5 ପାଇଁ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ ତ ସେଇଟା ଆସିବ 10/5, ତ ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟିଜର୍ ମିଳିଯିବ। ତ ଟୋଟାଲ୍ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ, ଦେଖନ୍ତୁ ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣଙ୍କୁ 9 4 13, 2 15, 2 17, ଟୋଟାଲ୍ 17 ଇଣ୍ଟିଜର୍ସ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଳିପାରିବ। ଏଣ୍ଡ 1ରୁ ନେଇକି 10 ଯାଏଁ ଯଦି ଆମେ ବନେଇବା ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ସ, a/b ବନେଇବା, ତ ସେଇ କେସ୍ରେ ଆମକୁ ଟୋଟାଲ୍ 90ଟା ନମ୍ବର ମିଳିବ। ଦେଖନ୍ତୁ
କରିକି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ୱାନ୍ ପାଇଁ ନଅଟା ନମ୍ବର୍ସ ବନିପାରିବ ଏ ବାଇ ବି ଫର୍ମରେ, ଟୁ ପାଇଁ ନଅଟା, ଥ୍ରୀ ପାଇଁ ନଅଟା, ଫୋର୍ ପାଇଁ ନଅଟା, ଫାଇଭ୍ ପାଇଁ ନଅଟା, ସିକ୍ସ ପାଇଁ ନଅଟା, ତ ଏମିତି ଆମ ପାଖରେ ଟୋଟାଲ୍ 10ଟା ଚଏସ୍ ଅଛି, ତ 10 × 9 କରିଦେଲେ 90 ହେଇଯିବ, ତ 70/90 ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରୋବାବିଲିଟି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି। ବୁଝି ଆସିଲା କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା, ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ବୁଝି ଆସିବନି ସେଇ ଜାଗାରେ ମୋତେ ଅଟକାଇ ଦେବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଅପ୍ସନ୍ ବିଟା ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ, ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ମିନିମମ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଇନ୍ ଏ କ୍ଲାସ୍ ଟୁ ବି ସିଓର ଦ୍ୟାଟ୍ ଥ୍ରୀ ଅଫ୍ ଦେମ୍ ଆର୍ ବୋର୍ନ ଇନ୍ ଦ ସେମ୍ ମନ୍ଥ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ସେ କହୁଛି କି ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ରେ ନା ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ ହେବନି, ଠିକ୍ ଅଛି, କାହିଁକି ନା ଏଠି ଆମକୁ ସେ କ'ଣ କହିଛି, ଏଠି ଆମକୁ ସେ କହିଛି ଏ ଆଉ ବିକୁ ଆମେ ଏମିତି ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ୱିଦାଉଟ୍ ରିପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ। ତ ଆମ ପାଖରେ 1ରୁ ନେଇକି 10ଟା ନମ୍ବର ଅଛି, ମୁଁ ଯଦି ଥରେ ୱାନ୍ଟାକୁ ଉଠେଇଦେଲି, ଆଉ ତ ୱାନ୍ ନାହିଁ ନା ମୋ ପାଖରେ, ଆଉ ତ ୱାନ୍ ନାହିଁ, ତ ଫେର୍ ମୁଁ ଉଠେଇବି କେମିତି ଆଉ ଥରେ ୱାନ୍ଟାକୁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଓକେ, ତ 4 ନମ୍ବରଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ସେ କହିଲେ କି ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ମିନିମମ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଆମକୁ ମିନିମମ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଏମିତି କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବାର ଅଛି, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି 3ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଏମିତି ଆସିବେ ଯାହାଙ୍କର କି ଆପଣଙ୍କର ଜନ୍ମଟା ଗୋଟେ ମାସରେ ହିଁ ଆସୁଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ ମାସରେ ଆସୁଥିବ। ତ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ ଟପିକ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା କୁହନ୍ତୁ, ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ପିଜନ୍ ହୋଲ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ ଟପିକ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା। ପିଜନ୍ ହୋଲ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ, କେମିତି ପିଜନ୍ ହୋଲ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ, ନର୍ମାଲି ଆପଣମାନେ ନର୍ମାଲ ମେଥଡ଼ ବି କରିପାରିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ନର୍ମାଲ ମେଥଡ଼ ବି କରିପାରିବେ, ଅର୍ ପିଜନ୍ ହୋଲ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲରେ ବି ଆପଣମାନେ କରିପାରିବେ। ନର୍ମାଲ ମେଥଡ଼ ମୁଁ କରିକି ଦେଖେଇ ଦେଉଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆମ ପାଖରେ, ଦେଖନ୍ତୁ ଟୋଟାଲ ଯଦି ଆମେ ମାସ ଦେଖିବା, ଟୋଟାଲ ଆମ ପାଖରେ 12ଟା ମାସ ଅଛି କି ନାହିଁ, 12ଟା ମାସ ଅଛି, ତ ଯଦି 12ଟା ମାସ ପାଇଁ ଆମେ ଦେଖିବା, ଦେଖନ୍ତୁ 12ଟା ଯଦି ଆମ ପାଖରେ କ'ଣ ଥିବେ, ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଥିବେ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସରେ କ'ଣ ଆସୁଥିବ, ବର୍ଥଡେ ଆସୁଥିବ। ତାପରେ ଯଦି ଆମେ ଆଉ 12ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ନେଇ ଆସିବା, ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ବର୍ଥଡେ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ ମାସରେ ଆସୁଥିବ, ମାନେ ମିନିମମ୍ 2ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଥିବେ ଯାହାଙ୍କର କି ସେମ୍ ମାସରେ ରିପିଟେସନ୍ ହେଉଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସ ଯଦି ଦେଇଦେବା, ତ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସରେ 2 2 ଜଣ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆସିବେ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଟୋଟାଲ 24ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟରେ ଆପଣଙ୍କର 2 2ଟା ଆସିଗଲେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସ ପାଇଁ। ତାପରେ ଆମକୁ ଦରକାର ଅଛି ମିନିମମ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ। ତାପରେ ମୁଁ ଯଦି ଆଉ ଗୋଟେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ନେଇ ଆସିବି, ମାନେ 25 କରିଦେବି, ତ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହେଇଯିବ, ସେଇଟା ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ମାସରେ ସେ ଆସିବ କି ନାହିଁ, ତାର ଜନ୍ମଦିନଟା ଯେକୌଣସି 12ଟା ଭିତରୁ ଯେକୌଣସି ଭିତରେ ଆସିବ, ତ ସବୁଥିରେ ଆମର 2 2ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଲରେଡି ଥିଲେ, ତାପରେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟକୁ ନେଇ ଆସିଲେ ସେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ମାସରେ ରହିଗଲେ, ତାମାନେ ଟୋଟାଲ 25 ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ନେଉଛନ୍ତି, ତ ଗୋଟେ ମାସରେ ଆପଣଙ୍କର 3ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ତାମାନେ ଏହାର ଆନ୍ସରଟା କେତେ ହେଇଯିବ, 25 ହେଇଯିବ। या फिर आपने पिजन हॉल प्रिंसिपल रो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, तो से भी 25 पाइबे, ठीक अच्छे, 2 × 12 + 1, तो सहीटा भी 25 आसो। नॉर्मली काउंट करके देखो, है नॉर्मली काउंट करके देखो बुझीपर आम पाखे टोटल 12 मंथ्स अच्छी, ठीक अच्छे, 12 मंथ्स अच्छी, देखो 12टा मस अच्छे सपोज, ତ ଆମେ ଯଦି 12ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ନେଇକି ଆସିବା, ଏଠି ଗୋଟେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଏଠି ଗୋଟେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଏଠି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସରେ ଆମେ ରଖିଦେଲେ, ତ ଟୋଟାଲ ଆମର କେତେ ହେଇଗଲେ, 12ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହେଇଗଲେ। ତାପରେ ଆଉ 12ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି ଆସନ୍ତୁ, ଯେତେବେଳେ ଆଉ 12ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟକୁ ନେଇକି ଆସିଲେ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେରେ ରଖିଦିଅନ୍ତୁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ମାସରେ କେତେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହେଇଗଲେ, 2 2ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହେଇଗଲେ କି ନାହିଁ, ହେଇଗଲେ। ଆମକୁ ଦରକାର ଅଛି ଗୋଟେ ମାସ ଏମିତି ଯେଉଁଥିରେ କି 3ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଥିବେ, ତ ମୁଁ ଆଉ କେତେଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆଣିବି, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ମୋତେ ଗୋଟେ ବକ୍ସରେ 3ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ମିଳିଯିବ, ଆଉ ଗୋଟେ ହି ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଉ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଆଣିବା, ତ ସେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ମାସରେ ତ ଆସିବ ନା, ଏମିତି ତ ନଥିବ ତାର 12ଟା ମାସରୁ ବାହାରକୁ ଯାଇକି ଜନ୍ମ ବାର ପଡ଼ୁଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, 12ଟା ମାସ ଭିତରୁ ସେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ମାସରେ ଆସିଯିବ, ଆଇଦର ଏଥିରେ ଆସୁ, ଆଇଦର ଏଥିରେ ଆସୁ, ଯେଉଁଥିରେ ବି ଆସିବା କଥା ଆସିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ସେ ଗୋଟେ ଆସିବ। ତ ଗୋଟେ ଯଦି ଆସିଗଲା, ସପୋଜ୍ କରନ୍ତୁ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମକୁ 3ଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ମିଳିଗଲେ କି ନାହିଁ, ମିଳିଗଲେ, ତ କେତେଟା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟରେ ଆପଣଙ୍କର ରିପିଟେସନ୍ ହେଉଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, କେତେ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ଟୋଟାଲ 25 ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ରିପିଟେସନ୍ ହେଉଛି, ସେଇ ଜିନିଷଟା ଏଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଜେନେରାଲ ୱେରେ ବି କାଲକୁଲେଟ୍ କରିପାରିବେ ଯଦି ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଜଣା ନ ପଡ଼ୁଛି କି ପିଜନ୍ ହଲ୍ ଏଠି ଲଗେଇବେ ବୋଲି। ଏବେ ବୁଝି ଆସିଲା, ଠିକ୍। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଦ ଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ୍ ଭାଲ୍ୟୁଜ୍ ଅର୍ ଡେଜ୍ ଅଫ୍ ଏ ରାଣ୍ଡମ୍ ଭେରିଏବଲ୍ ଇଜ୍ ଦ ସେଣ୍ଟର୍ ଅଫ୍ ଇଟ୍ସ ଡିଷ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍। ତ ଏଇଟା ତ ବହୁତ ସିମ୍ପଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମକୁ କ'ଣ ଦିଆହେଇଛି, ଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ୍ ଭାଲ୍ୟୁଜ୍, ନା ଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ୍ ଭାଲ୍ୟୁଜ୍ଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କୁହନ୍ତି, ମିନ୍ କୁହନ୍ତି, ତ ଏହାର ଭାଲ୍ୟୁଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ସରି, ଏହାର ଆନ୍ସରଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ, ତାହେଲେ ଏହାର ଆନ୍ସରଟା ହେଇଯିବ ମିନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ୍ ଭାଲ୍ୟୁଜ୍ ଅର୍ ମିନ୍ ଅଫ୍ ଏ ରାଣ୍ଡମ୍ ଭେରିଏବଲ୍, ସିମ୍ପଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ଆମକୁ ଆନ୍ସର ସେ ଦେଇଦେଇଥିଲା। ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ, ଦେଖନ୍ତୁ, ଦ ପଏଣ୍ଟ -4, -2 ଲାଇଜ୍ ଅନ୍ ଦ ସର୍କଲ୍, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଲେନ୍ଥ ଅଫ୍ ଦ ରେଡିୟସ୍ ଇଫ୍ ଦ ସେଣ୍ଟର ଇଜ୍ ଲୋକେଟେଡ୍ ଆଟ୍ -8, -10। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ସର୍କଲ୍ର ଆମକୁ ସେଣ୍ଟର ଦିଆହେଇଛି, ସର୍କଲ୍ ଉପରେ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଦିଆହେଇଛି, ରେଡିୟସ୍ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବାର ଅଛି, ତାମାନେ ସେଣ୍ଟରରୁ ପଏଣ୍ଟର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମିଳିଯିବ ରେଡିୟସ୍, ସିମ୍ପଲ୍ ଅଛି। ସୋ -8 + 4 ର ସ୍କୋୟାର + -10 + 2 ର ସ୍କୋୟାର୍ର ରୁଟ୍ ଆୱାର୍, ତ ସେଇଟା କେତେ ମିଳୁଛି ଆମକୁ, ଦେଖନ୍ତୁ 4ର ସ୍କୋୟାର୍ 16, ଏଠି ଆସୁଛି କେତେ ଦେଖନ୍ତୁ -8, -8ଟା କେତେ ହେଉଛି, -8ଟା ହେଉଛି 64, ତା ମାନେ 80,
80 ର ରୁଟ ଅଫ ମାନେ 4 ରୁଟ 5 ଠିକ ଅଛି 4 ରୁଟ 5 ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ ଆନ୍ସର 16 ଇଣ୍ଟୁ 5 ଓକେ ସୋ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ରେଡିୟସ ଅଫ୍ ଦ ସର୍କଲ ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ଇଫ୍ ଏ ବି ସି ଡି ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ ଆର୍ ଆଣ୍ଡ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଡି ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ 1 ଦେନ୍ ଦ ମିନିମମ୍ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ସି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର ତ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ ଇନ୍ଇକ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ ଠିକ୍ ଅଛି ନାଁଟା ଖାଲି କୁହନ୍ତୁ ତାପରେ ଆମେ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟାକୁ ସଲ୍ଭ କରିବା ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନାଁଟା ବୁଝି ଆସିଗଲା ତ ଫିର୍ ଆପଣ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ବୁଝିଗଲେ ବୋଲି ମୁଁ ଜାଣିଯିବି ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମକୁ ସିଏ ଦେଇଦେଇଛି ଏ ବି ସି ଡି ଚାରୋଟି ରିଅଲ୍ ନମ୍ବର୍ସ ଦେଇଛି ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଡିର ଭାଲ୍ୟୁଟା 1 ଦିଆହେଇଛି ଆମକୁ ସେ କହିଲା ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ସି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର ଭାଲ୍ୟୁଟା କେତେ ହେବ ୟେସ୍ ଠିକ୍ ଅଛି କୋଚିସ୍ ୱାର୍ଡ୍ସ ଇନ୍ ଇକ୍ୱାଲିଟିଜ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ପଚାରିଛି ତ ତାର ଫର୍ମାଟ୍ଟା କ'ଣ ଥିଲା ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଡିର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଏଠି ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ସହିତ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇକି କିଏ ଅଛି ଏ ସହିତ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇକି ଆପଣଙ୍କର 1 ଅଛି ତ ଆମେ କରିପାରିବା 1 ର ସ୍କୋୟାର ବି ସହିତ 1 ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇକି ଅଛି ସି ସହିତ 1 ଅଛି ତ 1 ସ୍କୋୟାର ଡି ସହିତ 1 ଅଛି ତ 1 ସ୍କୋୟାର ଇଣ୍ଟୁ କ'ଣ କରିବା ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ସି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର କରିପାରିବା ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ପ୍ଲସ୍ ସି ପ୍ଲସ୍ ଡିର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ତ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର 4 ହେଇଯିବ ଆଣ୍ଡ ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ସି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆମକୁ ପଚାରିଛି ତ ଏଇଟାକୁ ତ ଏଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ରଖନ୍ତୁ ଠିକ୍ ଅଛି ଆଣ୍ଡ ୟାର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆମକୁ 1 ଦିଆଯାଇଛି ତ ୟା ଜାଗାରେ 1 ପୁଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ ତ ଆମକୁ ଆନ୍ସର୍ କେତେ ମିଳିଯିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଆନ୍ସର୍ ମିଳିଯିବ 1/4 ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ସି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ଡି ସ୍କୋୟାର ତ ଆମକୁ ସେ କହିଥିଲା କି ୟାର ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁଟା କ'ଣ ହେବ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନଟା ଅଛି ଏକ୍ସପ୍ରେସନଟା 1/4ରୁ ଗ୍ରେଟର ହେଉଛି ୟା ଫେର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ହେଉଛି ତା'ମାନେ ୟାର ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସୁଥିବ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁଟା 1/4 ହିଁ ଆସୁଥିବ କି ନାହିଁ ଆସୁଥିବ ତାର ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ହେଇଯିବ ତାହେଲେ 1/4 ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଠିକ୍ ଅଛି ଓକେ ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଏ ପୋଷ୍ଟର ଇଜ୍ ଅନ୍ ଟପ୍ ଅଫ୍ ଏ ବିଲ୍ଡିଂ ରାଜେଶ ଇଜ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ ଅନ୍ ଦ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଆଟ୍ ଏ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଅଫ୍ 50 ମିଟର ଫ୍ରମ୍ ଦ ବିଲ୍ଡିଂ ଦ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ଅଫ୍ ଏଲିଭେସନ୍ ଟୁ ଦ ଟପ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟର ଆଣ୍ଡ ବଟମ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟର ଆର୍ 45 ଡିଗ୍ରୀ ଆଣ୍ଡ 30 ଡିଗ୍ରୀ ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭଲି ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ହାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟର ତ ସେ କହିଲା କି ଗୋଟେ ବିଲ୍ଡିଂ ଉପରେ ଗୋଟେ ପୋଷ୍ଟର ଲାଗିଛି ସପୋଜ୍ ଏଇଟା କରନ୍ତୁ ଗୋଟେ ବିଲ୍ଡିଂ ଠିକ୍ ଅଛି ବିଲ୍ଡିଂ ଉପରେ ସପୋଜ୍ ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ପୋଷ୍ଟର ଆଉ ରାଜେଶ ଏଇଠି ଛିଡ଼ା ହେଇଛି ତ ଏଠି ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି କ'ଣ ଦେଖନ୍ତୁ ବିଲ୍ଡିଂରୁ ରାଜେଶର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସଟା ହେଉଛି 50 ମିଟର ଆଣ୍ଡ ଏଙ୍ଗେଲ୍ ଅଫ୍ ଏଲିଭେସନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଟପ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟରରୁ ରାଜେଶ ଉପରକୁ ଯଦି ଆମେ ଏଙ୍ଗେଲ୍ଟା ବନେଇବା ତ ସେ ଏଙ୍ଗେଲ୍ଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର 45 ଡିଗ୍ରୀ ଆଣ୍ଡ ଯଦି ଆମେ ବଟମ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟର ବନେଇବା ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର 30 ଡିଗ୍ରୀ ତ ଏଠୁ ସେ ଆମକୁ କହିଲା ତାହେଲେ ହାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟରଟା କେତେ ହେବ ମାନେ ଏଇ ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ହେବ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ନେମିଂ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଏ ବି ସି ଡି ତ ଏଠି ଯଦି ଆମେ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଦେଖିବା କ'ଣ ବି ସି ଡି ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଦେଖିବା ତ କ'ଣ ଆସିବ ଦେଖନ୍ତୁ 10 30 10 30ର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ହେଇଯିବ ସେଇଟା ହେଇଯିବ ଆମର ବି ସି ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ସି ଡି ସି ଡିଟା ହେଇଯିବ 50 ତ ଏଠୁ ଆମେ ପାଇଯିବା ବି ସିର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସିବ ବି ସିର ଭ୍ୟାଲୁଟା ହେଇଯିବ 50 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ √3 ଠିକ୍ ଅଛି ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କର ବି ସିର ଭ୍ୟାଲୁ ତା'ମାନେ ଏଇଟା ଆପଣମାନେ ପାଇଗଲେ 50 ବାଇ √3 ନେକ୍ସଟ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଏ ସି ଡି ତ ସେଠି ଆମେ କ'ଣ ପାଇବା ଦେଖନ୍ତୁ 10 45 ତ 10 45ଟା କେତେ ଆସିବ ଏସ ସି ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ସି ଡି ସି ଡିଟା ଦିଆହେଇଛି 50 ତ ଏଇଠୁ ଏସିର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସିବ 50 ଆସିବ ମାନେ ଟୋଟାଲ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସଟା ଆପଣଙ୍କର ହେଇଗଲା 50 ଆମକୁ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବାର ଅଛି ଏବିର ଭ୍ୟାଲୁଟା ତ ଏବିଟା କେତେ ଆସିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଏସି ମାଇନସ୍ ବି ସି ତ 50 - 50/√3 ତ ୟାର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସୁଛି 50 ଯଦି କମନ୍ ନେଇଯିବେ ଆପଣମାନେ ପାଇବେ √3 - 1/√3 ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ୟାର ହାଇଟ୍ ପୋଷ୍ଟର ହାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟର ତ ସେଇଟା ଆମକୁ କେଉଁଠି ଦେଇଛି ଅପସନ୍ ବିରେ ଅପସନ୍ ବି ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ହାଉ ମେନି ବ୍ରିକ୍ସ ଇଜ୍ ମେଜରିଂ 25 ସେଣ୍ଟିମିଟର 10 ସେଣ୍ଟିମିଟର 5 ସେଣ୍ଟିମିଟର ୱିଲ୍ ବି ନିଡେଡ୍ ଟୁ ବିଲ୍ଡ ଏ ୱାଲ୍ ମେଜରିଂ 10 ମିଟର 5 ମିଟର 20 ମିଟର ତ ସେ ଆମକୁ କହିଲା କି ଗୋଟେ କାନ୍ଥର ଆପଣଙ୍କର ମେଜରମେଣ୍ଟଟା ଦିଆହେଇଛି ଠିକ୍ ଅଛି ଲେନ୍ଥ ବ୍ରେଥ୍ ଆଣ୍ଡ ହାଇଟ୍ ଦିଆହେଇଛି ଆଣ୍ଡ ବ୍ରିକ୍ସ ଇଟାର ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି ଲେନ୍ଥ ବ୍ରେଥ୍ ଆଣ୍ଡ ହାଇଟ୍ ଦିଆହେଇଛି ତ ସେ କହିଲା କେତୋଟି ଆମକୁ ବ୍ରିକ୍ସ ଦରକାର ପଡ଼ିବ ତ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ୱାଲ୍ର ନେଇଯିବା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଡିଭାଇଡ୍ କରିଦେବା ବ୍ରିକ୍ସର ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ଆମକୁ ମିଳିଯିବ କ'ଣ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ବ୍ରିକ୍ସ ତ ଯଦି ଆପଣମାନେ ସଲ୍ଭ କରିବେ ୟାକୁ କେତେ ଆସିବ 10 × 5 × 20 ଏଇଗୁଡ଼ାକୁ ଆପଣମାନେ ସେଣ୍ଟିମିଟର କନ୍ଭର୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ ତ କେତେ ପାଇବେ ଦେଖନ୍ତୁ 100 × 100 × 100 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ କ'ଣ ହେଇଯିବ 25 10 × 5 କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ ଆଉଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ 10 10 କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ 5 5 କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ ୟାକୁ ଯଦି ଆମେ କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ ଆଉଟ୍ କରିବା ତ 4 ପାଇବା ତ 20 × 4 କେତେ ହେଇଯିବ 80 × 10⁴ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଆମେ କହିପାରିବା 8 × 10⁵ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଟୋଟାଲ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ବ୍ରିକ୍ସ ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼ ହେଇଯିବ 8 × 10⁵ ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଦ ଫିଫ୍ଥ ଟର୍ମ ଅଫ୍ ଦ ଗିଭେନ୍ ସିକ୍ୱେନ୍ସ ଏହାର ଫିଫ୍ଥ ଟର୍ମଟା କେତେ ହେବ ଦେଖନ୍ତୁ 10 10 ବଢ଼ୁଛି ତ ଏଠି ଫର୍ମୁଲା ଲଗେଇବା କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ 35 ପରେ 45 ତାପରେ 55 ଠିକ୍ ଅଛି ତ 55 ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ
वेरिएबल्स ऑफ ए लिनियर इक्वेशन आर इम्प्लीसिटली रेज्ड टू। गोटे लिनियर इक्वेशन जदि दिया है तो तार पावरटा को आम कैसे करें पावर टाक वन ही करवा लिनियर इक्वेशन मैंने वन ही हम पावर तार आंसरटा के फर्स्ट पावर हो ठीक अच्छे फर्स्ट पावर ऑप्शन डी। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फाइंड द वैल्यू ऑफ एन सच दैट एटी एन रैल्यूटा के ठीक अच्छे सिंपल फॉर्मूला लगातु आप परमुटेशन एन फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय एन माइनस फाइव फैक्टोरियल इक्वल्स टू 42 इंटू एन फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय एन माइनस थ्री फैक्टोरियल। तो देखो एन फैक्टोरियल कैंसल आउट होगा तो आमको कौन मिले एन माइनस थ्री फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय एन माइनस फाइव फैक्टोरियल इक्वल्स टू 42। तो यहाँ को जब आम सल्व करवा तो यहाँ आम कौन पाइबा देखो एन माइनस थ्री इंटू एन माइनस फोर इक्वल्स टू 42 पाइबा कि नहीं 42 पाइबा एंड 42 को आप ब्रेक करके कौन लिखिपारे 7 इंटू 6 लिखिपारे। तो देखो एमती कौ नंबरटा अच्छे जो थी आपड़ी थ्री माइनस करेंगे 7 पाइबे एंड 4 माइनस कले 6 पाइबे कौ नंबरटा सीटा तो 10 ही ना 10 तो आपत भी करेंगे एन माइनस थ्री इक्वल्स टू 7 तो एन रैल्यूटा 10 आसीज सिंपल तो 10 ही यार राइट आंसर दैट इज ऑप्शन बी बुझे आसा ओके या फिर क्वाड्रेटिक आपने सल्व करेंगे डायरेक्ट करेंगे अदरवाइज क्वाड्रेटिक। तापर आस नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन फॉर एक्स एंड वाई ठीक अच्छे या सॉल्व करके एक्स एंड वाई रैल्यू आमको से फाइंड आउट करने कही तो ये आम कौन करवा ये देखो क्वेश्चन टे मिस्टेक अच्छे ना क्वेश्चन टे मिस्टेक अच्छे मिस्टेक होगी कि आपको यहाँ 8y न हो यहाँ 8 रो पावर वाई हम यहाँ कौन हम 8 रो पावर वाई हम तो ये आम कौन करवा ये आम ऑप्शन रू पुट करके देखीदे ठीक अच्छे ऑप्शन रू पुट करके देखीदे देखो कौन कौटा आपको देखापी सिंपल देखा फर्स्ट या फिर सेकंडटा आपको कौटा सिंपल देखा फर्स्ट या फिर सेकंडटा जोटा सिंपल देखा सही थे पुट करेंगे भैल्यू फर्स्टा सिंपल देखा तो फिर फर्स्ट करूँ ठीक अच्छे जदि फर्स्ट सिंपल देखा तो फर्स्ट करूँ तो ये कौन आसो देखो 2 रो पावर 5 तार पावर हो 1/2 एंड तार होल पावर दिखाई एक्स डिवाइडेड बाय 2 रो पावर वाई प्लस 1 इक्वल्स टू 1 तो या सल्व करूँ 2 रो पावर 5x बाय 2 डिवाइडेड बाय 2 रो पावर वाई प्लस 1 इक्वल्स टू 1 तो ये एक्स जगह पुट करूँ 3 एंड वाई जगह पुट करूँ 4 आंसर के देखो 2 रो पावर 15 बाय 2 डिवाइडेड बाय 2 रो पावर 4 प्लस 1 के 5 हो जाए ना 5 तो या जब सल्व करेंगे कौन आसो आप 1 आसो आसवनी तो सल्व करा किसी दरकार नहीं ठीक अच्छे कैनसल सेकेंडटे पुट करके देखो कैसे मिलेगा आमको 2 रो पावर 5 इंटू 4 20 बाय 2 10 हो जाए डिवाइडेड बाय 2 जब पुट करवा वाई जगह तो सीटा 3 मिलूँ तो यहाँ भी आप 1 आसवनी कैनसल। तापर थर्ड रे पुट करके देखो 2 रो पावर 4 यहाँ भी आसो आप 10 डिवाइडेड बाय 2 रो पावर 4 तो यहाँ भी 1 आसवनी ठीक अच्छे तो कैनसल। तापर फोर्थ रहा लास्ट फोर्थ पुट करके देखी दिखाँ 2 रो पावर 10 बाय 2 दैट इज 5 डिवाइडेड बाय 2 रो पावर 4 प्लस 1 5 तो 2 रो पावर 5 तो समान समान आसीगला तो मैंने डिवाइड कले 1 मिल जाए तो ऑप्शन 4 टाइम सैटिस्फाई करूँ तो ऑप्शन 4 हम राइट आंसर। तो देखो आपको जो एक्सप्रेशन टा दिया एक्सप्रेशन 8y रे जब 8 को पुट करके देखिए सैटिस्फाई करनी 8 रो पावर वाई कले से सैटिस्फाई करूँ तो सही को 8 रो पावर वाई करदे ठीक अच्छे ये टाइपिंग मिस्टेक अच्छे क्वेश्चन तापर जा नेक्स्ट क्वेश्चन को सो व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इनइक्वालिटीज इज यूज्ड यूजफुल फॉर इंटरप्रेटिंग वेरिएंस ठीक अच्छे कौटा को आम यूज करवा वेरिएंस फाइंड आउट करने देखो आपंकर कोची बाइसेप्स इनइक्वालिटीज जो थी तो सेटा को ही यूज कराए कौन आपर वेरिएंस फाइंड आउट करने यूज कराए तो वेरिएंस फाइंड आउट करने केमी यूज कराए देखो जमीक आम वेरिएंस फाइंड आउट करते तो वेरिएंस आमको कौन दिया था आमको गिवेन डाटा दिया था गिवेन डाटा दिया था तो से गिवेन डाटा को लेकिन आम वेरिएंस कैलकुलेट करते आ वेरिएंसटा कौन सो करे वेरिएंसटा सो करे कि आपंकर कितने डिफरेन्स रोचे ना सेटा को वेरिएंस सो करे तो कमी देखो आपंकर कोची बाइसेप्स थ्योरम या फिर आपने कोची बाइसेप्स इनइक्वालिटीजटा केमी आपंकर हेल्प कर वेरिएंस फाइंड आउट करने तो बेसिकली यू कौन बाहर करा जाए ना आपंकर स्टैंडर्ड डेविएशनटा बाहर करा जाए ठीक अच्छे तो या बेसिकली एटी से कौन दबा आपको परसेंटेजटा दिए ना परसेंटेजटा दिए परसेंटेज कमी दिए देखो एटी से देदेब आपंकर मैक्सिमम वेरिएंसटा देदेब मैक्सिमम वेरिएंसटा होगी 1 बाय के स्क्वायर एंड मिनिमम वेरिएंसटा दे दिए जोटा कि परसेंटेज मिनिमम वेरिएंस सेटा होगी 1 माइनस 1 बाय के स्क्वायर आउ केटा एटी कौन अच्छी केटा होगी आम स्टैंडर्ड डेविएशन जदि आमको कौन भी गोटे प्रोब्लेम स्टैंडर्ड डेविएशन दिया तो सही आम कौन कैलकुलेट करें परसेंटेज मिनिमम वेरिएशन परसेंटेज मैक्सिमम वेरिएशन ता मैंने बुझा मुझे सपोज करूँ आमको गोटे स्टैंडर्ड डेविएशन दिया रूट टू ता मैंने के वैल्यूटा के रूट टू होगा के वैल्यूटा के रूट टू होगा तो यू आम बाहर करवा कौन देखो परसेंटेज मिनिमम वेरिएशन तो यार वैल्यूटा के आसो वन माइनस वन बाई के स्क्वायर तो यार वैल्यूटा आम पाइव 1/2% दैट इज कल्स 50% ठीक अच्छे 50%
सेम टू सेम जदि आमे कैलकुलेट करबो परसेंटेज मैक्सिमम वेरिएंस तो सेटा आसीबो 1 बाय के स्क्वायर तो सेटा भी आसीबो हमर 50%। तो एटा कोन शो करूची, एटा शो करूची कि हमकू जो भी वैल्यूज दिया हिची, ठीक अछि, जो भी वैल्यूज दिया हिची तो सेटा आपनकर 50% वेरिएंस आपनकू मिनिमम देखैबो। माने जदि हमरो एटा होची गोटे सपोज करंतु लिमिट पॉइंट, लिमिट पॉइंट भितर हमकू डाटा गुडा को दिया हिची तो सेथिरु 50% डाटा आपनकर भितर आसीबो एंड 50% डाटा आपनकर रेंज बाहर आउछि, ठीक अछि। तो सेटा बेसिकली हमकू यही इनइक्वालिटीजा शो करे। एमती नहीं कि ये आपको से वेरिएंस रो वैल्यूटा देदेव, वेरिएंस रो वैल्यू दिए मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यूटा फाइंड आउट करने मैंने तार रेंजटा फाइंड आउट करने हेल्प करे, बस से ओके। तापर देखो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, फॉर टू डिफरेंट फाइनाइट सेट ए एंड बी आमको दुटा सेट दिखाई तो इनक्लूजन एक्सक्लूजन रिलेशनटा कौन हम जानते ए यूनियन बी इक्वल्स टू ए प्लस बी माइनस ए इंटरसेक्शन बी, सो ऑप्शन एटा हो रहा राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, द डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल इज, गोटे पॉलिनोमियल डिग्री कौन है हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स, जहाँ भी वेरिएबल थी वेरिएबल रो हाईएस्ट पावर टू कौन कहुए डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल कहा जाए, सो ऑप्शन ए हिज यार भी राइट आंसर 16 नंबर। तापर देखो 17 नंबर, स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस, जदि आम वेरिएंस रो स्क्वायर रूट करवा तो सेटा हमको कौन दबो, सेटा हमको दबो स्टैंडर्ड डेविएशन, राइट, सो ऑप्शन एटा भी हिज यार भी राइट आंसर। तापर नेक्स्ट देखो द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ द लाइन एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू वन एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू वन, तो यार पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मैंने सॉल्व करेंगे दुटा को आपने एड कर दिखाँ, एड कले पाइबे टू एक्स इक्वल्स टू वन, तो एक्स रैल्यूटा कैसे आसो वन आस, तो जब एक्स रैल्यूटा वन होगा तो ओब्वियसली वाई रैल्यूटा जीरो हो तो वन कमा जीरो हो रहा सल्यूशन, तो ऑप्शन ए राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द रैंक ऑफ द मैट्रिक्स, तो रैंक कमी फाइंड आउट करवा से आमको दरकार कौन डिटरमिनेंट, तो डिटरमिनेंट फाइंड आउट करूँ एंड रैंक ऑफ द मैट्रिक्स फाइंड आउट करूँ, ठीक अच्छे। फर्स्ट ऑफ ऑल आम बाहर करवा डिटरमिनेंट, तो डिटरमिनेंट कौन आसो देखो वन इंटु एट माइनस टू माइनस टू इंटु एट माइनस सिक्स प्लस वन इंटु टू माइनस सिक्स, तो यार वैल्यूटा कैसे आसिक्स, यार वैल्यूटा आइनस फोर, यार वैल्यूटा आइनस फोर, तो सिक्स माइनस एट दैट इक्वल्स टू माइनस टू व्हिच इज नॉट इक्वल्स टू जीरो, तो डिटरमिनेंट थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर जीरो होनी, तो मैंने रैंकटा कैसे हो रैंक ऑफ द मैट्रिक्स हो थ्री, ठीक अच्छे, सो ऑप्शन सी हिज यार राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी लेस देन जीरो जदि हुए तो फिर से केस रे से कहो रूट्स ऑफ दिस इक्वेशन कौन हम, ठीक अच्छे, इक्वेशन रूट्स गुड़ाक कौन आसो, ओब्वियसली ये हूँ डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट जिते बड़े लेस देन जीरो हम तो से रूट्स ऑफ द इक्वेशन कौन हम इमेजिनरी हम। तापर नेक्स्ट कहुत इक्वल रूट्स केत इक्वल रूट्स से आसो जो डिस्क्रिमिनेंटा कौन हो जीरो इक्वल्स टू जीरो, तो इक्वल्स टू जीरो आपंकर कौन आसे इक्वल रूट्स आसे इमेजिनरी लेस देन आसे एंड रियल रूट आपंकर आसो जो डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो, ठीक। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट द कनवर्स ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट ऑल्सो डिसाइड व्हेदर द कनवर्स इज ट्रू और फॉल्स, हमको देखो गोटे स्टेटमेंट दिखाई स्टेटमेंट हमको ये दिखाई इफ ए बी सी आर होल नंबर्स, जदि ए बी सी होल नंबर्स होने से कंडीशन टाक होल्ड करेंगे तो यार कनवर्स कौन हो उल्टाटा, तो मैंने कहींपर कि जदि ए प्लस बी प्लस सी इक्वल्स टू ए प्लस बी प्लस सी हम तेल आम यू कहींपर ए बी सी कौन होल नंबर हो तो यहाँ हम यार कनवर्स स्टेटमेंट, ठीक अच्छे, होल नंबर तो कौन ये ट्रु अच्छी कि देखिए आपने कहुत ये ट्रु हम ना फल्स हम ये जो स्टेटमेंट आम लिखे कनवर्सटा कनवर्सटा कौन हो फल्स हो, ठीक अच्छे। जदि आपने एक्जामपल्स ना चाहते एक्जामपल्स नहीं देखिपारे सपोज एटा को नहीं जातु माइनस वन बीटा को नहीं जातु ट्रु सरी टू आउ सीटा को नहीं जातु थ्री, जदि एड करेंगे तो यार वैल्यूटा कैसे आसो फोर आसो यार वैल्यूटा भी कैसे आसो फोर आसो, तो दुटा जाक इक्वाल होती बट ए बी सी आम होल नंबर नुहत, ठीक अच्छे, मैंने होते इंटीजर ता मैंने स्टेटमेंट कौन होगा फोल्स होगा, ठीक, तो होल नंबर थी यहाँ से सैटिस्फाई कर बट यहाँ होते आपर ए बी सी होल नंबर हम से भूल, ठीक, तमें यार राइट आंसर कौन हो देखो ऑप्शन ए तो हमने बी भी हमने सी भी हमने डीटा हो राइट आंसर, ठीक अच्छे, फोल्स। तापर नेक्स्ट देखो द सल्यूशन सेट ऑफ दिस इक्वेशन, ये जो इक्वेशन दिखाई इक्वेशन सल्यूशन सेटा कौन आसो सिंपल एक्स इक्वल्स टू टू प्लस माइनस बी स्क्वायर दैट इज फोर माइनस ए सी, तो यहाँ हो ट्वेल्व रो रूट ओवर डिवाइडेड बाय टू दैट इक्वल्स टू टू प्लस माइनस माइनस एट रो रूट ओवर से हम लिख पारे टू रुट टू आयोटा डिवाइडेड बाय टू दैट इक्वल्स टू वन प्लस रुट टू आयोटा, यहाँ हो आपर एक्स वैल्यूज, ठीक अच्छे, सो ऑप्शन डी हो राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ ए स्पेसिफिक नंबर एक्स इक्वल्स टू टू इज सब्सटीट्यूटेड फॉर ए वेरिएबल एक्स इन द पॉलिनोमियल सच दैट द वैल्यू इज जीरो, तो आमको गोटे पॉलिनोमियल दिया सपोज करूँ पी ऑफ एक्स
तो सेठी जितेबाला मुझे कौन करुच्ची एक्स इक्वल्स टू टू रखुच्ची तो मोर पॉलीनोमियल वैल्यूटा कौन हो जीरो ही जाऊँच तो सही केस एक्स इक्वल्स टू टू को आम कौन कहवा जीरो या फिर रूट्स अफ द पॉलीनोमियल कह पार ठीक अच्छे तो जीरो अफ द पॉलीनोमियल हो सो ऑप्शन थ्री इज द राइट आंसर ठीक अच्छे सिंपल क्वेश्चन तापरे देखंतु नेक्स्ट क्वेश्चन टा इंपोर्टेंट क्वेश्चन टा एंड एटा लिनियर अलजेब्रा रो क्वेश्चन टा सो हम को दला इफ वी वन वी टू डॉट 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 वी एन इज द बेसिस ऑफ वी इक्वल्स टू सी एट एंड टी इज द लिनियर ऑपरेटर ऑफ वी डिफाइंड बाय टी ऑफ वी आई इक्वल्स टू वी आई प्लस वन देन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट तो ये अपन मैंने कहीं भी सॉल्व कर चुके क्वेश्चन टा जी भी कर चुके 2018 का पेपर ठीक अच्छे लिनियर अलजेब्रा क्वेश्चन केवल केवल आप 2018 आउे आसनी सो कौन तो ये क्वेश्चन टा कर ओके ये डाउट अच्छे ओके सो एटी से हमको पचार कौन एटी से हमको पचार देखो व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट को स्टेटमेंट आप करेक्ट हम तो ये देखो तो टर्मिनोलॉजी कौन कौन अच्छे फर्स्ट ऑफ ऑल टर्मिनोलॉजी गुड़ाक बुझुत तो ये आमको टर्मिनोलॉजी दिया गोटे बेसिस गोटे हूँ आप लिनियर ऑपरेटर माने लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन आउ गोटे हूँ आप वेक्टर स्पेस वी माने हूँ वेक्टर स्पेस ठीक अच्छे तो तीनटा टर्मिनोलॉजी अच्छी तीनटा टर्मिनोलॉजी जब आप बुझीपारे तो फिर क्वेश्चन टा भी आपदे आराम से देखो कौन फर्स्ट ऑफ ऑल आप टर्मिनोलॉजी वेक्टर स्पेस वेक्टर स्पेस माने कौन वेक्टर स्पेस माने ये आपको किसी वेक्टर रो कलेक्शन दिया ठीक अच्छे सेट ऑफ वेक्टर्स ठीक अच्छे सेट ऑफ वेक्टर्स दिया तो वेक्टर्स माने कौन कि कहे वेक्टर्स माने कौन सेट ऑफ वेक्टर्स माने कौन वेक्टर माने कहतु वेक्टर माने कौन लिनियर ना ना डायरेक्शन ना वेक्टर माने हूँ मैट्रिक्स ठीक अच्छे वेक्टर माने हूँ मैट्रिक्स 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 टा जदि आमे लिखिबा सपोज करंतु ए बी सी फॉर्मेट रे या फिर ए बी सी फॉर्मेट रे याकू कहा जाए वेक्टर एठी आपणकर से फिजिक्स वाला वेक्टर नो ठीक अछि एठी आमे मैट्रिक्स टा को बेसिकली जो जनरली आमे नउछन वेक्टर तो एटा हे गला वेक्टर तो एई भले आपणकर कोलम रो मैट्रिक्स थिवो या फिर कोलम मैट्रिक्स थिवो जदि आमे रो मैट्रिक्स या फिर कोलम मैट्रिक्स रो गोटे सेट नै जेबा तो सेही सेट टा को आमे वेक्टर स्पेस कहबा केतेबेळे कहिबा जेतेबेळे से किछटा कंडीशन को सैटिस्फाई करथुबो ठीक अछि किछटा कंडीशन को सैटिस्फाई करथुबो कंडीशन हम पाखरे नोट कंडीशन अछि नोट कंडीशन कोन कोन अछि देखंथु फर्स्ट ऑफ ऑल से आपनकर क्लोजर प्रॉपर्टी को सैटिस्फाई करथुबो सेकंड होछि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सैटिस्फाई करथुबो ठीक अछि तापर एक्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी को सैटिस्फाई करथुबो एंड एक्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स को सैटिस्फाई करथुबो तो ए प्रॉपर्टी गुडा को आपन जानिसथि क्लोजर प्रॉपर्टी माने कोन एसोसिएटिव माने कोन आइडेंटिटी माने कोन इनवर्स माने कोन या फिर जानिना जानते तो फर्स्ट ऑफ ऑल से चार्टा प्रॉपर्टी को से सैटिस्फाई कर ठीक अच्छे तापर नेक्स्ट आउ पांचटा प्रॉपर्टी अच्छी जोटा कि आपंकर स्केलर मल्टीप्लिकेशन है ठीक अच्छे फाइव प्रॉपर्टी अच्छी सेटा होती जब आम सपोज करूँ दुईटा वेक्टर ना गोटे हूँ वी वेक्टर गोटे हूँ यू वेक्टर एंड अल्फा बीटा जब सपोज करूँ दुईटा हूँ आपंकर स्केलर ठीक अच्छे स्केलर स्केलर मैंने कन्स्टेंट नंबर तो सही केस आम कौन करवा अल्फा अल्फा इंटू यू प्लस वी जब करवा तो सही आमको दबो अल्फा वी प्लस अल्फा यू मैंने डिस्ट्रीब्यूटिव ओवर स्केलर मल्टीप्लिकेशन ठीक अच्छे तो यहाँ है फर्स्ट प्रॉपर्टी सेकंड हूँ आप कौन देखो अल्फा प्लस बीटा इंटू वी जब करवा तो सही आमको दबो अल्फा वी प्लस बीटा वी यहाँ है सेकंड प्रॉपर्टी थर्ड प्रॉपर्टी कौन देखो अल्फा बीटा वीटा को आम लिखिपर बीटा अल्फा वी या फिर आम एमती लिखिपर अल्फा बीटा वी तो यहाँ है थर्ड प्रॉपर्टी तापर गोटे फोर्थ प्रॉपर्टी आसो ठीक अच्छे फोर्थ प्रॉपर्टी हूँ अल्फा इंटू वन इक्वल्स टू अल्फा युवाक हो गल आपर टोटल फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ आउ कौन अच्छी बस एति ही अच्छे ठीक अच्छे एति प्रॉपर्टी आपंकर जब गोटे सपोज करूँ सेट ऑफ वेक्टर सैटिस्फाई कला यस अल्फा इज ए स्केलर क्वांटिटी जब सैटिस्फाई कला कौन कह जाए वेक्टर स्पेस कह जाए ठीक अच्छे तो से वेक्टर स्पेस रो आम कौन कैलकुलेट करते बेसिस कैलकुलेट करते बेसिस माने कौन बुझुत ठीक अच्छे बेसिस माने कौन फर्स्ट ऑफ ऑल बुझुत बेसिस माने होची कि सपोज आमको जो वेक्टर स्पेस रो कलेक्शन टा दिया ठीक अच्छे वेक्टर स्पेस रो जो कलेक्शन टा दिया तो से वेक्टर स्पेस रो कलेक्शन टा जदि दुईटा कंडीशन को सैटिस्फाई करिवो ताहले ताको कोन कहा जाए बेसिस कहा जाए दुईटा कंडीशन कौन फर्स्ट कथा तो आपनकर सेटा कोन होतबा दरकार लिनियर स्पान होतबा दरकार
एंड सेकेंड कौन होता दरकार से लिनियर इंडिपेंडेंस होता दरकार। तो ये फिर से दुईटा आपर टर्मिनोलोजी आसा गोटे आसा लिनियर स्पैन आउ गोटे हूँ लिनियर इंडिपेंडेंस। ठीक अच्छे तो लिनियर इंडिपेंडेंस मैंने कौन आमको जो भी वेक्टर दिया है तो से वेक्टर्स आम कौन लिखा लिनियर कॉम्बिनेशन लिखा। ठीक अच्छे लिनियर कॉम्बिनेशन कौन जमी देखो वी वन वी टू वी थ्री वी एन आमको वेक्टर्स गुड़ाक दिया है तो यहाँ आम कौन करवा यहाँ आम स्केलर चूज करा। स्केलर कौन नहीं जाएगा आल्फा वन आल्फा टू आल्फा थ्री डट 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 आल्फा एन। ठीक अच्छे एगुड़ा आम स्केलर नहींगले गोटे फिल्ड रू ताप कौन करवा एम आम लिनियर कॉम्बिनेशन बनवा दैट इज आल्फा वन वी वन आल्फा टू वी टू आल्फा थ्री वी थ्री। ठीक अच्छे एमती आम कंटिन्यूअसली करवा आल्फा एन वी एन तो आमको रिजल्ट रे कौन मिले गोटे वी वेक्टरटा मिले कि नहीं वी वेक्टरटा मिले या फिर किसी भी आमको मिल पाए जहाँ भी मिलवा कथा मिले। ठीक अच्छे गोटे वेक्टर सपोज करते मिलेगा तो यहाँ को कहा जाए कौन लिनियर कॉम्बिनेशन ऑफ वेक्टर्स। तो लिनियर कॉम्बिनेशन टाक लिनियर इंडिपेंडेंट केत कहुए जितेबाला सब स्केलर गुड़ाक जदि जीरो हो। ठीक अच्छे दैट इज आपत कहीपर आल्फा वन आल्फा टू आल्फा थ्री सब गुड़ाक जब आप जीरो होता कौन कहुए कहुए लिनियर इंडिपेंडेंट। आउ जदि सब स्केलर गुड़ाक भितर एटलिस्ट गोटे स्केलर एमती थी जोटा कि जीरो हेनी। ठीक अच्छे सपोज करूँ एन स्केलर अच्छे आम पाखे तो मुझ गोटे स्केलर चूज कली सपोज करूँ आल्फा फाइव तो आल्फा फाइव टा नन जीरो आसा बाकी सब जीरो होगा तो सही केस कौन हो लिनियर डिपेंडेंट हो बुझीपारती। तो जदि नन जीरो है लिनियर डिपेंडेंट जदि सब गुड़ाक जीरो होगा कह जाए लिनियर इंडिपेंडेंट। ओके हाँ तो ये बेसिकली आप बनइबे तो सही गोटे लिनियर इक्वेशन दबे जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन आम पढ़ाई तो सही आप बाहर करेंगे ट्रिवियल सॉल्यूशन दौर। ठीक अच्छे ट्रिवियल सॉल्यूशन तो फर्स्ट आप कंडीशन सैटिस्फाई करेगा लिनियर इंडिपेंडेंट। सेकेंड हूँ लिनियर स्पैन। ठीक अच्छे लिनियर स्पैन मैंने कौन सपोज एटी जमी आमको देखिए कौन सी एट देसी ना सी एट पे आम बेसी बनाऊँगा मैंने जदि आम एम वेक्टर्स मान कौन नहीं जाएगा लिनियर कॉम्बिनेशन नहीं जाएगा तो ये आमको कौन मिलवा दरकार आमको सी एट्टा मिलवा दरकार कहा जाए कौन लिनियर स्पैन मैंने जो वेक्टरटा आम नहीं था। ठीक अच्छे जदि आमर वेक्टर्स मानकर लिनियर कॉम्बिनेशनटा वेक्टरटा को बनईदेला। ठीक अच्छे ताहले आम कहीपर कौन ना से लिनियर स्पैन होती। ठीक लिनियर स्पैन होती मैंने आप भलसे बुझुत लिनियर स्पैनटा मैंने कौन बहुत सिंपल अच्छे सपोज करूँ कि गोटे कौन ने गोटे कप ने। ठीक अच्छे यहाँ हूँ गोटे कप तो ये कपटा को सपोज करते आप पकईदे पकईदेला से कौन है आप भांगिकी ये किसी छोट छोट कंपोनेंट्स बनीगल तो ये सब छोट छोट कंपोनेंट्स गुड़ाक जो आप जोड़े तो जोड़ सारा पर आपको जब फिर से कपटा मिलगला तो सही कहुए लिनियर स्पैन मैंने से जेनेट कर दूसरे वेक्टर टू ताको ही कहुए लिनियर स्पैन। ठीक अच्छे तो जदि गोटे आप सेट अफ वेक्टर्सटा मैंने वेक्टर स्पेसटा कौन करे दुटा कंडीशन को होल्ड करे गोटे लिनियर स्पैन आउ गोटे लिनियर इंडिपेंडेंट ताको कौन कहा जाए बेसिस कहा जाए। ठीक अच्छे बुझी आसला बेसिस मैंने कौन बेसिस मैंने बुझी आसला ओके नेक्स्ट देखो डायमेंशन। ठीक अच्छे डायमेंशन डायमेंशन मैंने कौन आम सपोज करूँ वेक्टर स्पेस रो कलेक्शन ने सेथर आम गोटे बेसीस बनइले ना बेसीस बनइले तो से बेसीस जितकीटा भी वेक्टर आम पाखे अच्छी सपोज एन वेक्टर आपर कौन कले गोटे बेसीस बनइले तो जितकीटा भी वेक्टर थी तो से नंबरटा को कौन कह जाए डायमेंशन ऑफ द वेक्टर स्पेस कह जाए। ठीक अच्छे तो ये जब एन वेक्टर आपर बेसीस बनइले तो डायमेंशन हो एन जदि फाइव वेक्टर सपोज करते बेसीस बनई था तो डायमेंशन हो जाता फाइव। ठीक अच्छे जितकीटा भी वेक्टर आपर बेसीस थोड़ा कौन डायमेंशन कह जाए सिंपल अच्छे डायमेंशनटा तो डायमेंशन पर आमको बेसीस फाइंड आउट करने पड़े। तापर देखो लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन। लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन कौन सर लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन होती सिंपल गोटे फंक्शन। ठीक अच्छे लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन इज अ फंक्शन एटी सपोज करूँ आमको दिया है गोटे वेक्टर वी एटी गोटे वेक्टर दिया है डब्ल्यू तो जदि आम वी वेक्टर डब्ल्यू वेक्टर उपर गोटे फंक्शन ड्र कर सपोज टी हूँ गोटे फंक्शन तो टीटा को कौन कह टीटा को आम लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन कह। ठीक अच्छे और लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोली आम कमी जाना सपोज करते ये गोटे वेक्टर वी ने गोटे वेक्टर यू ने तो एम आम कौन करवा लिनियर कॉम्बिनेशन बनवा टी ऑफ अल्फा वी प्लस बीटा यू इक्वल्स टू जदि आमको एमती मिल जाए अल्फा टी ऑफ वी प्लस बीटा टी ऑफ यू तो फिर से केस रे ए फंक्शन टाक कौन कह जाए यू कह जाए लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक अच्छे टी इज ए मैपिंग सिंपल तो यहाँ हूँ लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन रो डेफिनेशनटा। ठीक अच्छे सो एमती सर्टकट रे बुझी आसवानी कहीं ना यहाँ गोटे बहुत ही बड़ टपिकटा फास्ट टपिकटा। ठीक अच्छे ओके तो ये से आमको देखा कौन देखो टी अफ वि आई जब आम करवा तो सहीटा आमको मिले कौन वि आई प्लस वन ताने वि आई मैंने कौन आई रैल्यूटा आप वन टू थ्री फोर किसी भी नहीं पारे तो सहीटा आम कौ चूज करवा सहीटा आम यू चूज करवा। ठीक अच्छे यू आम चूज करवा तो देखो इफ वि वन वि टू वि थ्री डट डट वि एन इज द बेसीस अफ वि। ठीक अच्छे तो वि हूँ गोटे वेक्टर स्पेस तो से वेक्टर स्पेस आम कलेक्शन अफ वेक्टर चूज कले वि वन वि टू वि थ्री
तो एमानंकु जदि आपण कोण करिवे लीनियर कॉम्बिनेशन नै कि ऐड करिवे तो आपणंकु सी एट वेक्टर टा मिलि जइबो। ठीक अछि, सी एट वेक्टर टा मिलि जइबो। ता माने एमाने गोटे बेसिस फॉर्मेशन करूछन्ति। तापर सेकंड से कहला कि टी टा होछि आपणकर ए वेक्टर्स मानकर कोण ना लीनियर ऑपरेटर। माने जदि आमे टी ऑफ वी1 बनेबो तो सेटा हमर कोण आसीबो देखंतु 1 प्लस 1 दैट इज वी2। ठीक अछि, सेम टू सेम जदि आमे टी ऑफ वी2 बनेबो तो सेटा कोण आसीबो देखंतु वी2 प्लस 1 दैट इक्वल्स टू वी3। तो ये जो आम वैल्यूज गुड़ाक पाँच एटा भी आम कौट पाँच वी सेट्रे पाँच कि नहीं पाँच। तो ये से कहला कौट आपर फोल्स हम देखो जदि आप देखिए कि यहाँ बेसीस बेसीस मैंने तार लिनियर कम्बिनेसन करेंगे लिनियर कम्बिनेसन में आल्फा आल्फा टू सब वैल्यू गुड़ाक आपर कौन हो जीरो तो जीरो होगा मैंने से केस कौन पाइबे से केस जिते भी सब आइगेन वैल्यूज थोड़ा आइगेन वैल्यूज कौन हो रेशनल आइगेन वैल्यूज हो सहित टीटा कौन हो टीटा आपर सिंगुलर हो। ठीक अच्छे, टीटा कौन हो सिंगुलर हो सिंगुलर मैंने जदि आप यू कौन भी गोटे वेक्टर चूज कले सपोज वी ओन वी टू किसी भी गोटे चूज कले तार जदि लिनियर कॉम्बिनेशन आप बनइबे। ठीक अच्छे, तो सही आपको जीरो दब ही दब। ठीक अच्छे, कहीं सही बेसीस हो जदि आम नहींगले सपोज करूँ वी ओन एंड वी टू। ठीक अच्छे, तो टी अफ आल्फा वी ओन एंड बीटा वी टू जब आम कर तो सही आमको कौन दब देखो आल्फा टी अफ वी ओन प्लस बीटा टी अफ वी टू। तो सेटा को आम कौन लिख पारा आल्फा टी अफ वी ओन कौन आस वी टू आसो तो वी टू लिखो एंड टी अफ वी टू कौन हो सही वी थ्री हो तो आम लिख पारा बीटा वी थ्री। तो यार लिनियर कॉम्बिनेशन कौन दबो लिनियर कॉम्बिनेशन टा जीरो दबो कहीं आमको एटी कौन वेक्टर मिलूँ सॉरी कौन मिलूँ आमको बेसिस मिलूँ बेसिस मिलला मैंने सिंगुलर से ऑटोमेटिकली हो जाए। ठीक अच्छे, तो आइगेन वैल्यूज कौन आसो रेशनल आसो एंड टी टा कौन आप सिंगुलर लिनियर ट्रांसफॉर्मेशन हो। ओके, तो ये डीपली तो जाई हेबनी कहीं ये पढ़ा ही आपण। ठीक अच्छे, ओके, सो फिर भी एति आप आइडिया नहीं पारे। तापर देखो नेक्स्ट युवाक मुझ कहीं कहीदेली देखो ये क्वेश्चन टा तो आप बुझी पार नए कहीं पूरा पूरा थियोरेटिकल अच्छे बट यार प्रोब्लेमेटिक क्वेश्चन भी अच्छे। ठीक अच्छे, सही आपको ये थियोरीटा हेल्प कर डायमेंशन बेसीस र। फर्स्ट फर्स्ट जिते आप पढ़ुवे ना सब जिन सेमती लगे तो ये टॉपिकटा ही नुआ टॉपिकटा आप तो सेमती ही लगे। ठीक अच्छे, जब मुझे थ्योरीटा पढ़ेबी तो भी आपको सेमती ही लगे तो रिपीट पॉसिबल नुह से आप थे देखने। नेक्स्ट देखते द सॉल्यूशन ऑफ द लिनियर कॉन्ग्रुएंस 4x कॉन्ग्रुएंस 5 मोड 9। ठीक अच्छे, सो यार सॉल्यूशन टा कौन हो ये आप कौन करेंगे देखो एक्स जगह वैल्यूज को सब्सटीट्यूट करके देखिपारे तो जब आम 10 सब्सटीट्यूट कर तो भी आमको 5 मिल जब 6 करवा तो 5 मिलनी 9 कले भी 5 मिलनी 8 कले भी आमको 5 मिले तो मैंने दुटा आम सल्यूशन एटे सैटिस्फाई करुच्छे। ठीक अच्छे, दुटा सल्यूशन सैटिस्फाई करुच्छे तो आम सल्यूशन ना कौटा को। ठीक अच्छे, सल्यूशन आम ना कौटा को 10 ना या फिर 8 को ना तो से आपको गोटे सल्यूशन फाइंड आउट करने मेथड कौन कही थी एक्स कनकुरेन्स टू बी मोड एम जब दिखाई थोड़ा तो सही केस आपति फाइंड आउट करेंगे एक्स रैल्यूटा तो सही आस ए फाइ एम माइनस वन इंटु बी मोड एम तो यही मेथड आप फाइंड आउट करेंगे एक्स रैल्यूटा के। ठीक अच्छे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल बाहर करूँ फाइ ऑफ एम रैल्यूटा के मैंने फाइ ऑफ नाइन रैल्यूटा तो फाइ ऑफ नाइन रैल्यूटा के सेट आसो 9 इंटु वन माइनस वन बाई थ्री दैट इक्वल्स टू 6। तो फाइव अफ नाइन टाइम को मिलगला के 6 मिलगला तो ये सब्सटीट्यूट कर दिखाँ 8 अच्छी 4 बीटा हूँ 5 एंड एमटा हूँ 9 तो ये कौन आसो तेल एक्स इक्वल्स टू 4 रो पावर 6 माइनस 1 इंटु 5 मोड 9। ठीक अच्छे, ये आसो तो ये आमको मिले 4 रो पावर 5 तो 4 रो पावर 5 इंटु 5 डिवाइडेड बाय 9 तो यू आपने रिमाइंडर टा कैलकुलेट करूँ रिमाइंडर के जितकी रिमाइंडर आसो सहीटा हो एक्स रैल्यू तो यू जब आप सल्व करेंगे तो सही के देखो 4 रो पावर 4 कर दिखाँ मैंने 16 रो स्क्वायर हो इंटु 4 इंटु 5 हो 20 डिवाइडेड बाय 9 करूँ तो यादव आप सल्व करेंगे तो 9 जब आम डिवाइड करवा आमको मिले कैसे माइनस टू स्क्वायर इंटु 2 माइनस टू स्क्वायर आसो 4 इंटु 2 दैट इक्वल्स टू 8 तो एक्स रैल्यूटा आमको कितने मिलेगा 8 मिलेगा तो 8 इज यार राइट आंसर। ठीक अच्छे, बुझी आसे क्वेश्चन टा या फिर डाउट अच्छे किसी भी ये क्वेश्चन में डाउट रहा कथ नुह कहीं क्वेश्चन आपने बहुत जल्दी से सल्व करेंगे एंड ये क्वेश्चन में भूल करेंगे मैंने सही आपर ये क्वेश्चन में भूलटा एक्सेप्ट कर तापर नेक्स्ट देखो ह्वाट इज द मेजर ऑफ स्प्रेड ऑफ रैंडम वेरिएबल। रैंडम वेरिएबल जब आम स्प्रेडा देखा मैंने के आपर स्प्रेड हो तो सही को कौन कहते वेरिएंस कहते तो ऑप्शन 2 टाइज वायर राइट आंसर। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखो द फर्स्ट नॉन प्रूफ दैट द सर्कल इज बाइसेक्टर बाय इट्स डायमीटर वाज गिवन बाय
ଏଇଟା ତ ଡାଇରେକ୍ଟ ମାନେ କ'ଣ କହିବି, ଯଦି ଜଣାଥିବ ତ କରିବେ, ନହେଲେ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ସର୍କଲ ଇଜ୍ ଦ ବାଇସେକ୍ଟ ସରି ସର୍କଲ ଇଜ୍ ବାଇସେକ୍ଟେଡ୍ ବାଇ ଇଟ୍ସ ଡାଇମିଟର, ମାନେ ସର୍କଲଟାକୁ ତାର ଡାଇମିଟରଟା କ'ଣ କରୁଛି, ବାଇସେକ୍ଟ କରୁଛି। ଏଇଟାକୁ କିଏ ଦେଇଥିଲେ, ଏଇଟାକୁ ଥାଲେସ୍ ଦେଇଥିଲେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଜଣାଥିବ ତ କରିବେ, ନହେଲେ ଛାଡ଼ିଦେବେ। ଏଇଭଳିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ତ ମୋତେ ବି ଆସିବନି। ତ ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଫ୍ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 8, ଏ ଏନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 120 ଏଣ୍ଡ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 2 ଯଦି ଦିଆହେଇଛି, ତ ଫିର୍ ଏନ୍ର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ହେବ? ଠିକ୍ ଅଛି, ଏନ୍ର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ହେବ, ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆରିଥମେଟିକ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରେସନ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା। ଏନ୍ଥ ଟର୍ମଟା ଦିଆହେଇଛି 120, ତ 120 ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଫର୍ଷ୍ଟ ଟର୍ମ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ 1 ଇଣ୍ଟୁ କମନ୍ ଡିଫରେନ୍ସ 2। ତ ଏହାକୁ ଯଦି ସଲ୍ଭ କରିବେ, ଏନ୍ ମାଇନସ୍ 1 କେତେ ଆସିବ, 112 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 2, ଦେଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 56। ତ ଏନ୍ର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆମକୁ ମିଳିଯିବ କେତେ, 57। ତ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଟର୍ମ କେତେ ହେଇଯିବ, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଟର୍ମ ହେଇଯିବ 57, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଫର୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଅଫ୍ ପି ଆଣ୍ଡ କ୍ୟୁ ୱିଲ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ପେୟାର ଅଫ୍ ଲିନିୟର ଇକ୍ୱେସନ୍ ହାଭ୍ ଇନଫାଇନାଇଟଲି ମେନି ସଲ୍ୟୁସନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ପି ଆଣ୍ଡ କ୍ୟୁର ଭ୍ୟାଲୁ ଆମେ କ'ଣ ନେବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମକୁ କ'ଣ ମିଳିବ, ଇନଫାଇନାଇଟଲି ମେନି ସଲ୍ୟୁସନ୍ ମିଳିବ। ତ ଏଠି ଆପଣମାନେ ବାହାର କରିବେ କ'ଣ, 4 ବାଇ 2p + 7q ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 5 ବାଇ p + 8q ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କ'ଣ ଆସିବ, 2 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 2q - p + 1। ତ ଏଠି ଆପଣମାନେ ପୁଟ୍ କରିବେ କ'ଣ, ଅପସନ୍ରୁ ପୁଟ୍ କରିଦେବେ, ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭ୍ୟାଲୁସ୍ଟା ମିଳିଯିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆନ୍ସର୍ ଆସୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କର -1 ଆଣ୍ଡ 2। ପୁଟ୍ କରିକି ଦେଖନ୍ତୁ, 4 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 2 ଇଣ୍ଟୁ -1 - 2 + 14। ତ ଏଇଟା ଯଦି କରିବେ, ଏଇଟା ଆପଣମାନେ ପାଇବେ କେତେ, 4 ବାଇ 12, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ 1 ବାଇ 3। ଏଠି ପୁଟ୍ କରିବେ ତ ଏଇଟା ମିଳିବ ଆପଣମାନଙ୍କୁ 5 ବାଇ 15, ତ ଏଇଟା ବି ଆସିବ 1 ବାଇ 3। ଏଠି ଯଦି ପୁଟ୍ କରିବେ ଦେଖନ୍ତୁ, 2q 2 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 4 + 1 + 1, ତ ଏଇଟା 2 ବାଇ 6 ଆସୁଛି, ତା ମାନେ ଏଇଟା ବି 1 ବାଇ 3 ଆସୁଛି। ତ ସବୁଗୁଡ଼ାକ ସାଟିସ୍ଫାଇ କରୁଛି, ତ ଅପସନ୍ ଡିଟା ହିଁ ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ବସ୍ ଏଇଭଳିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇଁ ଆପଣମାନେ ଅପସନ୍କୁ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବେ, ଅଦରୱାଇଜ୍ ଏମିତି ଯଦି ସଲ୍ଭ କରିବେ ନର୍ମାଲ ମେଥଡ଼ରେ ଲେନ୍ଦି ହେଇଯିବ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା, ଇଫ୍ x² + y² + z² ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 1, ଦେନ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଅଫ୍ x + 2y + 3z। ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ତ ଆମର ରିପିଟ୍ ହେଇଗଲା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ଆମେ କରିଥିଲେ, ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା କେଉଁଠି କରିଥିଲେ, କେଉଁ ଇୟର୍ର ପେପର୍ କହିପାରିବେ, ମନେ ଅଛି? ସେମ୍ ସେମ୍, ଏବେ ଆମେ ଯେଉଁ ମେଥଡ଼ଟା ୟୁଜ୍ କଲେ ନା, କୋଚି ସୁୱାର୍ଡସ୍ ଇନ୍ ଇକ୍ୱାଲିଟି, ସେଇଟାକୁ ଏଠି ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରିବେ। ୟେସ୍, 17ର ପେପର୍ ହେଇଥିଲା ନା, 17 ପେପର୍ ହେଇଥିଲା। ତ ଏଠି ଆପଣମାନେ ସଲ୍ଭ କରିପାରିବେ, x + 2y + 3z² ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ 1 + 4 + 9, x² + y² + z², ସେଇଟା ତ ଆମକୁ 1 ଦିଆହେଇଛି, ତ ୟା ଜାଗାରେ 1 ରିପ୍ଲେସ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଆପଣମାନେ ପାଇଯିବେ, x + 2y + 3z ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ √14। ତ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ। ଠିକ୍, ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ଫର୍ ଦ ଗିଭେନ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ଭ୍ୟାଲୁ ଅଫ୍ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ସଚ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ଇନଫାଇନାଇଟ୍ ସଲ୍ୟୁସନ୍ସ ଆର୍ ଅବଟେଣ୍ଡ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ସେ କହୁଛି କି ଏଠି ଏର ଆଉ ବିର ଭ୍ୟାଲୁ ଆମେ କ'ଣ ନେବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମକୁ ଇନଫାଇନାଇଟ୍ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ମିଳିବ। ସେମ୍ ମେଥଡ଼, ଠିକ୍ ଅଛି, 2 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ a + b, 3 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 2a - b ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 7 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 21, ଦାଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 1 ବାଇ 3। ବସ୍ ଏମିତି ସଲ୍ଭ କରନ୍ତୁ, ୟା ଫେର୍ ଅପସନ୍କୁ ପୁଟ୍ କରିକି ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଅପସନ୍ ପୁଟ୍ କଲେ ଆପଣମାନେ 5 ଆଣ୍ଡ 1ଟା ପାଇଯିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଯଦି ପୁଟ୍ କରିବେ ତ ଏଇଟା 6 ଆସିବ, ତ 1 ବାଇ 3 ମିଳିବ। ସେକେଣ୍ଡ ଯଦି ପୁଟ୍ କରିବେ ତ ସେଇଟା ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ 1 ବାଇ 9 ମିଳିଯିବ, ତ ସେଇଟା ବି 1 ବାଇ 3 ଆସୁଛି। ତ ଅପସନ୍ 4ଟା ହିଁ ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଆସିଯାଆନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ, 32। 32 ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଫ୍ ବଥ୍ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଆର୍ ରେସନାଲ୍ ନମ୍ବର୍ସ, ଯଦି ଏ ଆଉ ବି ଦୁଇଟା ରେସନାଲ୍ ନମ୍ବର୍ସ ହେଉଛି, ଦେନ୍ ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ଭ୍ୟାଲୁ ଅଫ୍ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଇନ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ସ। ଏ ଆଉ ବିର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରନ୍ତୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆମକୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଦିଆହେଇଛି, ଏ ଆଣ୍ଡ ବିର ଭ୍ୟାଲୁ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରିବା, √2 + √3 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ, ଫର୍ଷ୍ଟ ୟାକୁ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ସଲ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ୟାକୁ ଯଦି ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିବା, ଆମକୁ କ'ଣ ମିଳିବ ଦେଖନ୍ତୁ, 3ଟାକୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା କ'ଣ, √3 × √3 × √2 - √2 × √2 × √3। ଏତିକି ଯଦି ଆମେ ଲେଖିବା ତ ଏଇଟା ଆସିବ ଆମର √3 + √2। ଏଇଠୁ ଆମେ ଯଦି ସପୋଜ୍ କରନ୍ତୁ √6 କମନ୍ ନେଇଯିବ, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ବି √6 ଅଛି, ଏଠି ବି √6 ଅଛି, √6 ଯଦି ଆପଣ କମନ୍ ନେଇଯିବେ ତ କ'ଣ ମିଳିବ ଆପଣମାନଙ୍କୁ, √3 - √2 ମିଳିବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣମାନେ ରେସନାଲାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଉପରେ ତଳେ √3 + √2 ଏଣ୍ଡ √3 + √2 ରେ ଆପଣମାନେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରନ୍ତୁ। ତ ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ପାଇବେ, ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆପଣ ପାଇବେ √3 + √2ର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ 3 + 2 + 2√6 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ √6। ଏଠି ପାଇବେ ଆମେ 3 - 2 ପାଇବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆସିଲା 5 + 2√6 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ √6। ତ ଏହାର ଭ୍ୟାଲୁଟା ଆମକୁ ମିଳିବ 5 ବାଇ √6 + 2, ଏତିକି ଆସିବ ଆମର ଭ୍ୟାଲୁଟା। ତ ୟାକୁ ୟା ସହିତ କମ୍ପେୟାର କରନ୍ତୁ, ଆପଣ ପାଇଯିବେ ଏର ଭ୍ୟାଲୁଟା 2 ଆଣ୍ଡ ବିର ଭ୍ୟାଲୁଟା -5/6। ତ ଅପସନ୍ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏମିତି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ବ୍ରେକ୍ କରିକି ରେସନାଲାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଡାଇରେକ୍ଟ ରେସନାଲାଇଜ୍ କଲେ ଭ୍ୟାଲୁ ଆସିବନି।
तापर देखंतु नेक्स्ट द सॉल्यूशन ऑफ दिस इनइक्वालिटीज ठीक अच्छे इनइक्वालिटीज रो सॉल्यूशन टा केते हो 4x इज ग्रेटर देन 9 हिज तो x रो वैल्यू टा कोन हिजबो ग्रेटर देन हिजबो 9/4 तो ऑप्शन 2 ठीक अच्छे। तापर देखंतु नेक्स्ट क्वेश्चन कोन हला गिवेन दैट ए बी सी डी इज ए पैरेललोग्राम एंड बी एंगल टा हमको दिया छि 80 डिग्री सो व्हाट कैन यू कंक्लूड अबाउट द अदर एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम ठीक अच्छे। तो हमको जब गोटे पैरेललोग्राम रो बी एंगल टा 80 डिग्री दे छि तो अदर एंगल्स गुडा को कोन कोन हबो तो ये आप नेमिंग करूँ ए बी सी डी तो बी एंगल टा जब 80 डिग्री है तो ओब्वियसली डी एंगल टा भी 80 डिग्री हम कहीं अपोजिट एंगल्स इक्वल्स था तो एटा के 100 हो सीटा के 100 हो कहीं एडजेसेंट एंगल रो सम के आपर 180 होता है तो यहाँ आमको कौटी दिखाई देखो ये आमको ए बी सी डी कौट भी दिखाई तो मैंने नन अफ दिज यार रईट आनसरटा हे ठीक अच्छे नन अफ दिज ऑप्शन भूल अच्छे नहीं ऑप्शन भूल तो नहीं ऑप्शन ठीक अच्छे नन अफ दिज देसी ना से या फिर टाइपिंग मिस्टेक ही ठीक अच्छे ऑप्शन ये जो कराई ये टाइपिंग मिस्टेक मे भी थी पारे यहाँ 80 हवा कथा 180 लिखाई है तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन रहा एरिया ऑफ द ट्रायंगल फॉर्मड बाय द पेयर ऑफ लाइन लाइन्स हमको कौन कौन दिया देखो गोटे दिया एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू माइनस टू गोटे दिया फोर एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू फोर आउ गोटे दिया एक्स एक्सेस तो ये आपने इंटरसेक्शन पॉइंट कैलकुलेट करेंगे ठीक अच्छे यहाँ को नहीं जातु एक्स एक्सेस यहाँ को नहीं जातु सपोज एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू माइनस टू यहाँ को नहीं जातु सपोज करूँ फोर एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू फोर तो फर्स्ट ए लाइन रे कैलकुलेट करवा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन विद द एक्स एक्सेस तो एक्स एक्सिस सहित जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आसो तो वाइर वैल्यूटा ओब्वियसली जीरो हो तुमको पॉइंट मिले माइनस टू कमा जीरो सेम टू सेम ए लाइन सहित जब आम कैलकुलेट करवा तो वाइर वैल्यूटा जीरो करते कैसे आसो वन कमा जीरो आसो तापर यही दुटा लाइन आप पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैलकुलेट करूँ ठीक अच्छे। तो फर्स्ट इक्वेशन टू माइनस कर दिखाँ फोर एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू फोर सेकेंड दी एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू माइनस टू जब आम माइनस करदे तो यार वैल्यूटा कैसे आसो देखो दिस दिस कैनसल आउट तुमको मिले थ्री एक्स इक्वल्स टू टू सरी सिक्स तो एक्स रैल्यूटा कैसे आसो एक्स रैल्यूटा टू हो जब एक्स रैल्यूटा टू हो तो फिर वाई रैल्यूटा कैसे आसो वाई रैल्यूटा आसो फोर एक्स माइनस फोर दैट इक्वल्स टू एट माइनस फोर तो फोर हो तो टू कमा फोर हो आपर ए पॉइंटा ठीक अच्छे। नेक्स्ट काम कौन तीन टा पॉइंट मिलगला एरिया कैलकुलेट करेंगे ठीक अच्छे डिटरमिनेंट हाफ इंटु टू फोर वन माइनस टू जीरो वन नेक्स्ट आसो वन जीरो वन ओपन करूँ आप सेकेंड कलम्रु ओपन करूँ ठीक अच्छे सेकेंड कलम्रु जब ओपन करेंगे तो यार वैल्यूटा के देखो हाफ इंटु माइनस फोर इंटु माइनस टू माइनस वन तो यार वैल्यूटा आमको मिले हाफ इंटु ट्वेल्व दैट इक्वल्स टू सिक्स स्क्वायर यूनिट ठीक अच्छे सिक्स स्क्वायर यूनिट हो रहा राइट आंसर दैट इज ऑप्शन थ्री। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर द बाउंड्रीज ऑफ ए सरफेस गोटे सरफेस रो बाउंड्री कौन हम ओब्वियसली कर्व हम कि नहीं कर्व हम ठीक अच्छे सो ऑप्शन एटा हो राइट आंसर कहीं ना सरफेस किसी भी हो पाए ठीक अच्छे सरफेस एमती नहीं कि आपर खाली रेक्टांगल स्क्वायर हो सरफेस किसी भी हो पाए तो से बाउंड्री भी आपर कर्व हो नेक्स्ट देखो ए रूट ऑफ द इक्वेशन दैट डज नॉट सैटिस्फाई द इक्वेशन इज कॉल्ड तो गोटे इक्वेशन जहाँ कि रूट्स गुड़ाक इक्वेशन टाक सैटिस्फाई करनी तो फिर से ही केस रूट्स गुड़ाक कौन कह जाए ठीक अच्छे एमती रूट्स जोटा कि इक्वेशन को सैटिस्फाई करें कहुए एक्सट्रानियस रूट एक्सट्रानियस रूट सो ऑप्शन बीटा हो राइट आंसर ठीक अच्छे। तो इफ ए फंक्शन ऑन आर इज डिफाइंड बाय एफ ऑफ एक्स इक्वल्स टू वन व्हेन एक्स इज रेशनल एंड एफ ऑफ एक्स इक्वल्स टू माइनस वन व्हेन एक्स इज इरेशनल देन एफ ऑफ एक्स इज डिसकंटिन्यूअस एट ठीक अच्छे माने आमको गोटे फंक्शन देला देखो यहाँ हूँ एफ ऑफ एक्स फंक्शन तो ये फंक्शन वैल्यू से कहला वन हम एंड माइनस वन हम वन केत जब एक्स बिलंग्स टू रेशनल नंबर एंड माइनस वन जब एक्स बिलंग्स टू इरेशनल नंबर तो ये केस फंक्शन टा कौ जगह डिसकंटिन्यूअस हम ठीक अच्छे। तो देखो जेकोसी पॉइंट पर जब आम बाहर करवा फंक्शन इज कंटिन्यूअस कहीं वन में जब बाहर करेंगे तो वन रो लेफ्ट हैंड साइड ने राइट हैंड साइड ने तो सहीटा आमको मानिकी ना पड़ो कि कौन रेशनल नंबर मैंने वन पाव जीरो ने वन पाए टू ने वन पाए ठीक अच्छे। तो वन जीरो टू तो आमको मिलेगा रियल नंबर फंक्शन कौन हो डिसकंटिन्यूअस हो कहीं रियल नंबर आमको रेशनल भी मिलेगा इरेशनल भी मिलेगा तो मुझे सपोज करूँ वन रू टू को जाऊँ ठीक अच्छे यहाँ गाला वन पॉइंट टू पॉइंट तो वन रू टू को जो ग्राफ्टा ड्र करके जी तो सही जगह कौन आस कौटी रेशनल मिल जाव कौटी इरेशनल मिल जाव तो रेशनल वन आसो इरेशनल माइनस वन आसो तो ये जगह कौन हो फंक्शन ग्राफ्टा ब्रेक हो ब्रेक है मैंने फंक्शन डिसकंटिन्यूअस तो रेशनल नंबर ही डिसकंटिन्यूअस सॉरी रियल नंबर ही डिसकंटिन्यूअस हो ठीक अच्छे।
ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ସର୍ଫେସ୍, ଗୋଟେ ସର୍ଫେସ୍ରୁ କେତେ ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ଆସିବ? ସର୍ଫେସ୍ ମାନେ ତ ଟୁ ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ହେଲା, ସର୍ଫେସ୍ ମାନେ ଟୁ ଡାଇମେନ୍ସନ୍, ତ ୟାର ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ହେଇଯିବ ଟୁ। ଓକେ, ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଷ୍ଟାଟିଷ୍ଟିକ୍ସ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ସ୍କିପ୍। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଫ୍ ଏ ସ୍ପେରିକାଲ ବଲ୍ ଅଫ୍ ରେଡିୟସ୍ ଆର୍ ଇଜ୍ ମେଲ୍ଟେଡ୍ ଟୁ ମେକ୍ ଏଇଟ୍ ନ୍ୟୁ ଆଇଡେଣ୍ଟିକାଲ ବଲ୍ସ ଅଫ୍ ଇଚ୍ ରେଡିୟସ୍ ଆର୍ ୱାନ୍, ଦେନ୍ ଆର୍ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ଆର୍ ୱାନ୍, ସରି ଆର୍ ଇଜ୍ ଟୁ ଆର୍ ୱାନ୍, କେତେ ହେବ? ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ରିପିଟେସନ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ମନେ ପଡ଼ୁ, ସେଇଟା ଆମେ କରିଥିଲେ ଗୋଟେ, ପୁରା ଡିଟୋ ସେମ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ଦେଇଦେଇଛି। ତ ସେଠି ଆମକୁ ଦେଇଥିଲା କ'ଣ, ସେଠି ଆମକୁ ଦେଇଥିଲା ଛୋଟ ରେଡିୟସ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ବଡ଼ ସ୍ପିୟର୍ର ରେଡିୟସ୍, ଏଇଟା ଆମକୁ ସେ ଦେଇଥିଲା, ବଟ୍ ଏଠି ଆମକୁ ଦେଇଛି ବଡ଼ର ରେଡିୟସ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଛୋଟର ରେଡିୟସ୍, ତ ସେଇ କେସ୍ରେ ଆସୁଥିଲା 1/2। ତ ଏଇ କେସ୍ରେ କେତେ ହେଇଯିବ? 2:1 ହେଇଯିବ, ସୋ ଅପସନ୍ ବିଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ସେମ୍ ମେଥଡ୍ ପୁରା ପୁରା ୟୁଜ୍ କରିବେ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହେଉଛି, ଇଫ୍ ଦ ଲାଇନ୍ ପାରାଲେଲ୍ ଟୁ ସାଇଡ୍ ବି ସି ଅଫ୍ ଏ ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ୍ ଏ ବି ସି ଇଣ୍ଟରସେକ୍ଟ ଏ ବି ଆଣ୍ଡ ଏ ସି ଏଟ୍ ଡି ଆଣ୍ଡ ଇ ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭଲି, ଦେନ୍। ଏଇଟା ତ ବହୁତ ସିମ୍ପଲ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କର ଏ ବି ସି ଟ୍ରାଙ୍ଗେଲ, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଡି ପଏଣ୍ଟ, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଇ ପଏଣ୍ଟ। ତ ଏଠି ଯଦି ଆମେ ରେସିଓ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବା କ'ଣ ଆସିବ? ଏ ଡି ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ବି ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଏଇ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ସି ଇ, ଏଇଟା ହିଁ ଥିଲା ଆମର ଫର୍ମୁଲା। ଠିକ୍ ଅଛି, ସୋ ଅପସନ୍ ବିଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ, ଇଫ୍ ବି ଇଜ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ଦ ଫଙ୍କସନ୍ ଇଜ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଯେତେବେଳେ ବିଟା ଆପଣଙ୍କର ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ହେବ, ତ ଫଙ୍କସନ୍ଟା କ'ଣ ଦେବ? ଫଙ୍କସନ୍ଟା କ'ଣ ଦେବ? ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇଟା ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କ୍ୱାଡ୍ରେଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ର କ୍ଲାସ୍ରେ କହିଥିଲି, ଯେତେବେଳେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟର୍ କୋଫିସିଏଣ୍ଟ ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଗ୍ରେଟର ଦେନ୍ ଜିରୋ ଥିବ, ସେଇ ଜାଗାରେ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେବ ଫଙ୍କସନ୍ଟା, ଯେତେବେଳେ ସେଇଟା ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ଥିବ ସେଇଟା ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେବ। ଏଠି ଆପଣମାନେ ଜାଣି ବି ପାରିବେ କେମିତି ଆପଣଙ୍କର ମିନିମମ୍, ସରି, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ଦେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ୟାର ଯଦି ଆମେ ଫର୍ଷ୍ଟ ଡେରିଭେଟିଭ୍ କରିବା ଏଫ୍ ଡେ ଏକ୍ସ ବାହାର କରିବା, ତ ସେଇଟା ଆମେ କେତେ ପାଇବା? ସେଇଟା ଆମେ ପାଇବା, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ବିଟା ଆମକୁ ନେଗେଟିଭ୍ ଦିଆହେଇଛି ନା, ତ ନେଗେଟିଭ୍ ବି ମୁଁ ଲେଖୁଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ -2bx ପ୍ଲସ୍ ଏ ପାଇବା, ତାପରେ ଡବଲ୍ ଡେରିଭେଟିଭ୍ କରନ୍ତୁ, ଡବଲ୍ ଡେରିଭେଟିଭ୍ କଲେ କେତେ ଆସିବ? -2b, -2bଟା କ'ଣ ହେଉଛି? ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ, ଯେତେବେଳେ ବି ଡବଲ୍ ଡେରିଭେଟିଭ୍ଟା ଲେସ୍ ଦେନ୍ ଜିରୋ ହୁଏ, ସେତେବେଳେ ଆମକୁ ଫଙ୍କସନ୍ରେ କ'ଣ ମିଳେ? ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ମିଳେ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ୟାର କ'ଣ ଆସିବ? ଭ୍ୟାଲୁଟା ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଆସିବ, ସିମ୍ପଲ୍ ଜିନିଷ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଅପସନ୍ ଡିଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ବୁଝି ଆସିଲା ନା ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା? ୟା ପାଇଁ କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି? ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଦ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟୁଇନ୍ ଦ ପଏଣ୍ଟସ, ଦୁଇଟା ପଏଣ୍ଟସର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ପଚାରିଛି। 6 - 3ର ସ୍କୋୟାର, ଦେଟ୍ ଇଜ 3ର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ 4 + 2ର ସୋୟାର ହେଇଯିବ 6ର ସ୍କୋୟାର ରୁଟ୍ ଓଭର, ତ 9 + 36 45, 45ର ରୁଟ୍ ଓଭରଟା ହେଇଯିବ 3√5। ଠିକ୍ ଅଛି, 3√5, 3√5 ମାନେ ଅପସନ୍ ବିଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ, ଦ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ 10 1 10 2 10 89 ଇଜ୍, ୟାର ଭାଲ୍ୟୁଟା କେତେ ହେବ? ତ ଏଇଟା ତ ଆପଣ କରିପାରିବେ ଆରାମସେ, ବହୁତ ସିମ୍ପଲ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା। 1 ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର 89ଟା କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟାରି, 2 ପାଇଁ 88, ତ ଏମିତି ଯଦି ଆମେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ଲି ଦେଖି ଦେଖି ଯିବା, ତ 189 କ୍ୟାନସଲ୍, 288 କ୍ୟାନସଲ୍, ତ ଏମିତି କ୍ୟାନସଲ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇକି ଯିବ, ସବୁଗୁଡ଼ାକ 1 ଆସିବ, ଲାଷ୍ଟରେ ରହିଯିବ 1045, ତ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିଦେଲେ ସବୁଗୁଡ଼ାକ ଭ୍ୟାଲୁ କେତେ ଆସିବ? 1 ଆସିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ବୁଝି ଆସିଲା ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା ବି? ସିମ୍ପଲ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଗୁଡ଼ାକ, ଏଗୁଡ଼ାକ ତ ଟାଇମ୍ ଲାଗିବା କଥା ନୁହଁ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ସଲ୍ଭ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ ସିଷ୍ଟମ, ତ ଏଇଟା ତ ଆମେ କରିଥିଲେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଚାଇନିଜ୍ ରିମାଇଣ୍ଡର ଥିଓରମ, ତ ଏଠି ଲଗେଇବା ବି କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ, କାହିଁକିନା ଚାଇନିଜ୍ ରିମାଇଣ୍ଡର ଥିଓରମରେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ସଲ୍ୟୁସନ୍ଟା କ'ଣ ଆସେ। ଦେଖନ୍ତୁ, M1 A1 କ୍ୟାପିଟାଲ M1 ଇନଭର୍ସ, M2 A2 କ୍ୟାପିଟାଲ M2 ଇନଭର୍ସ, ଏମିତି ଆମକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ, MN AN କ୍ୟାପିଟାଲ MN ଇନଭର୍ସ। ଆଉ ନେକ୍ସଟ କ'ଣ ଆସିବ ଏଠି? ମୋଡ଼ ଏମ୍ ଆସିବ କି ନାହିଁ ଆସିବ, ସେଇ ଏମ୍ଟା କ'ଣ? ଏମ୍ଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର M1 M2, ତାମାନେ ଏଇସବୁ ଭ୍ୟାଲୁଜ୍ର ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ, ତ ୟାର ଯଦି ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ୍ କରିବା, ଏମ୍ର ଭ୍ୟାଲୁଟା କେତେ ଆସିବ? 2 × 3 × 5, ତ ସେଇଟା ହେଇଯିବ 30। ତ 30 ଦେଖନ୍ତୁ କେଉଁ କେଉଁଠି ଅଛି, ସେ ଥାର୍ଡ଼ରେ ଅଛି, ଫୋର୍ଥରେ ଅଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୟାନସଲ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇଯିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ନେକ୍ସଟ କ'ଣ କରିବେ? ନେକ୍ସଟ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଦେବେ କି ଏଇ ଡେଟାରୁ ଯାହା ବି ଭ୍ୟାଲୁ ଆସୁଛି ସେଇଟା କେଉଁଠି ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁଛି। x = 23 ଦିଆହେଇଛି, 23 ପୁଟ୍ କରିକି ଦେଖନ୍ତୁ ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁଛି କି ନାହିଁ। 23କୁ 2ରେ ଯଦି ଡିଭାଇଡ଼ କରିବେ ରିମାଇଣ୍ଡର 1 ମିଳିବ, 23କୁ 3ରେ ଡିଭାଇଡ଼ କଲେ ରିମାଇଣ୍ଡର 2 ମିଳିବ, 23କୁ 5ରେ ଡିଭାଇଡ଼ କଲେ ରିମାଇଣ୍ଡର 3 ମିଳିବ, ମାନେ 23ଟା ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁଛି। 21କୁ ପୁଟ୍ କରିକି ଦେଖନ୍ତୁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁଛି, ସେକେଣ୍ଡ ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁଛି କି ସାଟିସ୍ଫାଏ କରୁନି, ତା ମାନେ ଅପସନ୍ 4ଟା କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଗଲା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପୁରା ମେଥଡ୍ ବି ଲଗେଇବା କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ, ଅପସନ୍ରୁ ହିଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ଟା ସଲ୍ଭ ହେଇଯାଉଛି। ତାପରେ ଆସନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ, ଇନ୍ ହାଉ ମେନି ନମ୍ବର ଅଫ୍ ୱେଜ୍ କ୍ୟାନ୍ 8 ଇଣ୍ଡିଆନ୍ସ, 5 ଆମେରିକାନ୍ସ ଆଣ୍ଡ 4 ଇଂଲିଶ ମେନ୍ କ୍ୟାନ୍ ବି ସିଟେଡ୍ ଇନ୍ ଏ ରୋ ସଚ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଅଲ୍ ଦ ପର୍ସନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ସେମ୍ ନେସନାଲିଟି ଆର୍ ସିଟିଂ ଟୁଗେଦର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତା ମାନେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଲୋକ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ପାଖରେ ବସିବେ, ଆମେରିକାନ୍ ଆମେରିକାନ୍ ପାଖରେ, ଆଣ୍ଡ ଇଂଲିଶ ଲୋକ ଇଂଲିଶ ପାଖରେ ହିଁ ରହିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇଟାକୁ ଆପଣ 1 ନେଇଯାଆନ୍ତୁ, ଏଇଟାକୁ 1 ନେଇଯାଆନ୍ତୁ, ଏଇଟାକୁ 1 ନେଇଯାଆନ୍ତୁ, ଟୋଟାଲ ନମ୍ବର କେତେ ହେଇଗଲା? 3 ହେଇଗଲା, ତ 3 ନମ୍ବର୍ସକୁ ଯଦି ଆରେଞ୍ଜ କରିବା ତ କେତେ ଆସିବ? 3 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ଆସିବ।
ତାପରେ ଏଇ ଯେଉଁ 8 ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଅଛନ୍ତି ଏମାନେ ବି ନିଜ ନିଜ ଭିତରେ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ହେବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ରିପିଟେସନ୍ ତ କିଛି ନାହିଁ, ଏମାନଙ୍କର ଇଣ୍ଡିଆନ୍ସ ଲୋକମାନେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଇଣ୍ଡିଆନ୍ସ ଲୋକ ଥିବେ, ରିପିଟେସନ୍ ହେବନି, ତ ସେମାନେ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ହେଇଯିବେ 8 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ୱେରେ। 5 ଆମେରିକାନ୍ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ହେବେ 5 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ୱେରେ, ଆଣ୍ଡ 4 ଇଂଲିଶମ୍ୟାନ୍ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ହେବେ 4 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ୱେରେ। ତ ଟୋଟାଲ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ୱେ କେତେ ହେଇଯିବ? 3 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ, 8 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ, 5 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ, 4 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ। ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ସନ୍ ବି ହେବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ବୁଝି ଆସିଲେ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା, ପରମୁଟେସନର କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ବି ଷ୍ଟାଟିଷ୍ଟିକ୍ସ। ନେକ୍ସଟ, ଇଫ୍ ଆଲଫା ଆଣ୍ଡ ବିଟା ଆର୍ ଦ ରୁଟ୍ସ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍, 3x² ପ୍ଲସ୍ 4x ମାଇନସ୍ 3 ଇକ୍ୱଲ୍ସ ଟୁ 0, ଦେନ୍ ଦ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଆଣ୍ଡ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା। ତ ଏଇଟା ତ ସିମ୍ପଲ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଆଣ୍ଡ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା କେତେ ଆସିବ? ମାଇନସ୍ ବି ବାଇ ଏ, ମାନେ ମାଇନସ୍ 4/3, ଆଣ୍ଡ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା କେତେ ଆସିବ? ସି ବାଇ ଏ, ମାଇନସ୍ 3/3, ତ ଏଇଟା ତ ମାଇନସ୍ 1 ଆସିବ, ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏଇଟା ହିଁ ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନକୁ। ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ରୋବାବିଲିଟି ଅଫ୍ ଗେଟିଂ ଏ ସମ୍ ଅଫ୍ 9 ଫ୍ରମ୍ 2 ଥ୍ରୋ ଅଫ୍ ଡାଇସ୍? ଡାଇସ୍ଟାକୁ ଯଦି ଆମେ 2 ଥର ଥ୍ରୋ କରିବା, ତ ସେଇ କେସ୍ରେ ସମ୍ଟା 9 ଆସିବାର ପ୍ରୋବାବିଲିଟି କେତେ? ଠିକ୍ ଅଛି, ତ 9 ଆମକୁ କେତୋଟି ୱେରେ ମିଳିପାରିବ ଦେଖନ୍ତୁ। ଗୋଟେ ତ 5 4 4 5 କରିକି ପାଇପାରିବା, ଆଉ ଗୋଟେ 3 6 ଆଣ୍ଡ 6 3 କରିକି ପାଇପାରିବା। ତ ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣଙ୍କର 4ଟି ୱେରେ ଆମକୁ ସମ୍ଟା 9 ମିଳିପାରିବ, ତ 4/2, ଟୋଟାଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଚଏସ୍ କେତେ ଆସିବ 2ଟା ଡାଇସ୍କୁ ଯଦି ଥ୍ରୋ କରିବା? ତ 36, 4/36, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 1/9, ଅପ୍ସନ୍ 3rd ଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ହୁଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଦ ରେସନାଲ୍ ନମ୍ବର୍ସ ବିଟୱିନ୍ ଏ ଆଣ୍ଡ ବି? ଏ ଆଉ ବି ମଧ୍ୟରେ ରେସନାଲ୍ ନମ୍ବର, ତ ଏଇଟା ବି ତ କରାହେଇଥିଲା କ୍ଲାସ୍ରେ, ରିଅଲ୍ ନମ୍ବର କ୍ଲାସ୍ରେ, ଏ ପ୍ଲସ୍ ବି ବାଇ 2, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 3rd ଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ସିମ୍ପଲ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଫ୍ ଏ ପଲିନୋମିଆଲ ପି ଅଫ୍ ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଏ ଲିନିୟର ଡିଭିଜନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ବି, ଦେନ୍ ଦ ରିମାଇଣ୍ଡର ଇଜ୍? ତ ଏଇଟା ରିମାଇଣ୍ଡର ଥିଓରମ୍, ସିମ୍ପଲ୍, ପି ଅଫ୍ ବିଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ରିମାଇଣ୍ଡର। ଠିକ୍ ଅଛି, ଅପ୍ସନ୍ 4 ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନଟା, ଦ ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ସି ଫୋର୍ ହୁଇଜ୍ ଦ ପେୟର୍ ଅଫ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ସ ୱିଲ୍ ହାଭ୍ ଇନ୍ଫାଇନାଇଟ୍ଲି ମେନି ସଲ୍ୟୁସନ୍? ତ ସିର ଭାଲ୍ୟୁଟା ଆମେ କ'ଣ ନେବା ଯଦ୍ୱାରା କି ଆମକୁ ଇନ୍ଫାଇନାଇଟ୍ଲି ମେନି ସଲ୍ୟୁସନ୍ ମିଳିବ? ତ ସି ବାଇ 6 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ମାଇନସ୍ 1 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ମାଇନସ୍ 2 ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 2/3। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଦୁଇଟା ଭାଲ୍ୟୁ ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ଇକ୍ୱାଲ୍ ହେଉନି, ଇକ୍ୱାଲ୍ ହେଉନି ମାନେ ଏହାର ଇନ୍ଫାଇନାଇଟ୍ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଆସିବ ହିଁ ନାହିଁ। ଯଦି ଇନ୍ଫାଇନାଇଟ୍ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଆସିବନି, ତ ଫିର ସିର କିଛି ଭାଲ୍ୟୁ ହିଁ ହେବନି। ଠିକ୍ ଅଛି, ନୋ ଭାଲ୍ୟୁ। ତାପରେ ଆସନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ସମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଟର୍ମସ୍ ଅଫ୍ ଦ ଗିଭେନ୍ ସିରିଜ୍? ଏଇ ଯେଉଁ ସିରିଜ୍ଟା ଦିଆହେଇଛି, ତ ଏଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ଟର୍ମ ଗୁଡ଼ାକର ସମ୍ଟା କେତେ ଆସିବ? ଠିକ୍ ଅଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟର୍ମଟା ଦିଆହେଇଛି 20, ଲାଷ୍ଟ ଟର୍ମଟା ଦିଆହେଇଛି 150। ତ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଟର୍ମସ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ କାଲକୁଲେଟ୍ କରନ୍ତୁ, ତ 150 ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 20 ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ 1 ଇଣ୍ଟୁ କମନ୍ ଡିଫରେନ୍ସ 5 ହେଇଯିବ। ତ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ 1ର ଭାଲ୍ୟୁଟା ମିଳିବ 130/5, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ କେତେ ଆସିବ? 2 ଆଣ୍ଡ 6, 26। ତ ଏନ୍ର ଭାଲ୍ୟୁଟା କେତେ ହେଇଯିବ? ଏନ୍ର ଭାଲ୍ୟୁଟା ହେଇଯିବ 27। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏନ୍ଟା ଯଦି 27 ହେଇଗଲା, ତ ଫେର୍ S27 କେତେ ହେବ? ସେଇଟା ହେଇଯିବ 27/2 ଇଣ୍ଟୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟର୍ମ ପ୍ଲସ୍ ଲାଷ୍ଟ ଟର୍ମ, ତ ସେଇଟା ହେଇଯିବ 170। ଠିକ୍ ଅଛି, 20 ପ୍ଲସ୍ 150, 170। କ୍ୟାନସେଲ୍ ଆଉଟ୍ କରନ୍ତୁ, ଏହାର ଭାଲ୍ୟୁ କେତେ ମିଳିବ ଆମକୁ? 85। 27 ଇଣ୍ଟୁ 85, ତ ସେଇଟା ଆସିବ 2295। ଠିକ୍ ଅଛି, ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିକି ଟିକେ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ ଏତିକି ଆସୁଛି କି ନାହିଁ, 2295। ଏ ବକ୍ସ କଣ୍ଟେନ୍ସ 8 ବ୍ଲୁ ଆଣ୍ଡ 6 ରେଡ୍ ସକ୍ସ, ହ୍ୱାଟ ଇଜ୍ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ୱେଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ 2 ସକ୍ସ କ୍ୟାନ୍ ବି ଡ୍ରୋନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ବକ୍ସ ସଚ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦେ ହାଭ୍ ଦ ସେମ୍ କଲର୍? ଠିକ୍ ଅଛି, ସେମ୍ କଲର୍ ଆମକୁ ସକ୍ସ ଚୁଜ୍ କରିବାର ଅଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଓକେ, ସୋ ଯଦି ଆମେ 8 ବ୍ଲୁ ସକ୍ସରୁ 2ଟା ସକ୍ସ ଚୁଜ୍ କରିବା, ତ ତା'ର ନମ୍ବର ଅଫ୍ ୱେଜ୍ କେତେ ଆସିବ? 8C2। ସେମ୍ ଟୁ ସେମ୍ 6 ରେଡ୍ ସକ୍ସରୁ ଯଦି ଆମେ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସକ୍ସ ଚୁଜ୍ କରିବା 2ଟା, ତ ସେଇଟା କେତେ ଆସିବ ଆପଣଙ୍କର? 6C2 ଆସିବ। ତ ଏହାକୁ ଯଦି ସଲ୍ଭ କରିବେ କେତେ ପାଇବେ ଦେଖନ୍ତୁ, 8 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 6 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ଇଣ୍ଟୁ 2 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ପ୍ଲସ୍ 6 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 4 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ ଇଣ୍ଟୁ 2 ଫ୍ୟାକ୍ଟୋରିଆଲ। ସୋ ଏହାକୁ ସଲ୍ଭ କରନ୍ତୁ, ଆପଣମାନେ କେତେ ପାଇବେ? 4×7 ପ୍ଲସ୍ 3×5, 3×5। ତ ଏହାର ଭାଲ୍ୟୁଟା କେତେ ଆସୁଛି? 28 ପ୍ଲସ୍ 15, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 43। ସୋ ଟୋଟାଲ 43 ୱେରେ ଆମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବା। ହେଇଗଲା କାଲକୁଲେସନ୍। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ, ଇଫ୍ ଇନ୍ ଏ ଜେନେରାଲ କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 0, ଦେନ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ। ଗୋଟେ କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ରେ ଯଦି ବିର ଭାଲ୍ୟୁଟା 0 ହେଇଯିବ, କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ରେ ଜେନେରାଲ ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ? A² ପ୍ଲସ୍ BX ପ୍ଲସ୍ C ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 0, ତ ବିର ଭାଲ୍ୟୁ 0 ମାନେ ଏଇ ଟର୍ମଟା 0 ହେଇଯିବ, ତ ଆମକୁ ମିଳିବ କ'ଣ? A² ପ୍ଲସ୍ C ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 0, ତ ଏଇଟା କ'ଣ? ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍, ସିମ୍ପଲ୍, ସୋ ପିଓର କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍,
ए रूम इज 6 मीटर लॉन्ग, 5 मीटर ब्रॉड एंड 3 मीटर हाइट। द मैक्सिमम लेंथ ऑफ ए रॉड दैट कैन बी किप्ट इन द रूम। तो ये कौन कैलकुलेट करेंगे, डायगोनल ऑफ द रूम कैलकुलेट करेंगे। तो सेटा कहते हैं 36 + 25 + 9 रूट ओवर, तो यहाँ पाइबा 70 रूट ओवर। एक्स एक्स टू होता भी सेटा भी क्वाड्रेटिक हम, पावर टू अच्छे मैंने क्वाड्रेटिक। तापर नेक्स्ट देखो, ए बोट हैविंग लेंथ ऑफ 5 4 मीटर एंड ब्रेथ हो 2 मीटर फ्लोटिंग ऑन ए लेक, द बोट सिंक्स बाय 1 सेंटीमीटर। तो से देखो आमको कौन कहला, भलसे बुझाते क्वेश्चन टा। यहाँ हो गए आप रिवर, तो रिवर गोटे बोट एटा फ्लोट करुच्ची, ठीक अच्छे। यार लेंथ हो 4 मीटर, विड्थ हो 2 मीटर, सेटा आप गोटे मीटर बुड़गला, तो मैंने हाइट आप गोटे सेंटीमीटर, सॉरी गोटे सेंटीमीटर, जितेबाला गोटे लोक ता भितर को आसला, ठीक अच्छे। तो बर्तमान से कहला मास ऑफ द मेन के मैंने, फर्स्ट ऑफ ऑल बोट रो वॉल्यूम टा कैलकुलेट कर दियंतु, ठीक अच्छे। बोट रो वॉल्यूम टा जति की हबो, मास ऑफ द मेन भी सेति की हबो, ठीक। जोटे की आपन अगर थिला कोन को प्रिंसिपल को आसे, आर्किमिडियन प्रिंसिपल ना, आर्किमिडियन प्रिंसिपल जो जानते गोटे कहानी थिला कि गोटे ड्रम भितर से पसिला जति की पानी बाहरी गला, तो सही जिनसडा एठी भी। तो एटा को फर्स्ट ऑफ ऑल हमें सॉल्व कर देबा सेंटीमीटर रे, ठीक अच्छे। 4 मीटर टा मैंने 400 सेंटीमीटर, 2 मीटर मैंने 200, तापरे 1, तो यहाँ होगा आप 80,000 सेंटीमीटर क्यूब। आउ 1 kg टा जानते आप 1,000 सेंटीमीटर क्यूब हम, तो 80,000 सेंटीमीटर क्यूब टाक आम 1,000 रे जब डिवाइड कर दबा, तो सेटा हमें पाइबा 80 kg, ठीक। तो 80 kg यार राइट आंसर है, तो इट इज ऑप्शन डी। बहुत बढ़िया, आर्किमिडियन। हाँ, तापरे नेक्स्ट देखो, ए पिरामिड इज ए सॉलिड फिगर द बेस ऑफ व्हिच इज, पिरामिड रो बेस कौन है, पिरामिड रो बेस टा तो किसी भी हो पार, ट्रायंगल, रेक्टांगल, स्क्वायर, पैरेलोग्राम, किसी भी हो पार, ठीक अच्छे। तो मैंने से बेसिकली गोटे पॉलीगन, से पेंटागन भी हो पारे, हेक्सागन भी हो पारे, किसी भी हो पारे। तो राइट आंसर है जो ऑप्शन है। तापर नेक्स्ट क्वेश्चन टा देखो, इफ द ग्राफ ऑफ द इक्वेशन 4x + 3y = 12 कट्स द कोऑर्डिनेट एक्सिस एट ए पॉइंट एंड बी पॉइंट, देन द हाइपोटेन्यूस ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल ए ओ बी इज ऑफ द लेंथ ऑफ, ठीक अच्छे। देखो ये होगा एक्स एक्सीस वाई एक्सीस, आमको दिखाई ये इक्वेशन, तो एक्स एक्सीस को से को पॉइंट कट कर जो थी वाई एक्सीसटा जीरो होने, एक्स एक्सीस पॉइंट आसो 3,0, वाई एक्सीस पॉइंट में एक्स एक्सीसटा जीरो हो पॉइंट आमको मिले 0,4। तो हाइपोटेन्यूसटा कौन आसो, देखो एक्स एक्सीस डिस्टेंस 3 होगा, वाई एक्सीस डिस्टेंस 4 होगा, तो हाइपोटेन्यूस 5 हम, ठीक अच्छे। तो ऑप्शन डी इज द राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन टा, ठीक अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन टा कौन कहे, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग रिप्रेजेंट द डायमेंशन ऑफ ए वेक्टर स्पेस ऑफ ऑल द मैट्रिसेस ऑफ ऑर्डर एम क्रॉस एन इफ द सम ऑफ ईच रो इज 0। तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला टा मुझे आपको यार जनरल फॉर्मेट टा कहे, देखो जदि आमको सपोज करूँ गोटे मैट्रिसेस रो सेट दिया, ठीक अच्छे। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग रिप्रेजेंट द डायमेंशन ऑफ द वेक्टर स्पेस ऑफ ऑल मैट्रिसेस, मैंने मैट्रिसेस गुड़ाकर कलेक्शन नहीं मैट्रिसेसटा को मुझे कहली वेक्टर आम कह, तो से मैट्रिसेस रो कलेक्शन नहीं, मैट्रिसेस रो ऑर्डर होची एम क्रॉस एन ऑर्डर, आउ एथे से कहला से मैट्रिसेस रो प्रत्येक रो रो समटा कौन हो 0 हो, जदि सेमती हुए तो फिर आप वेक्टर स्पेस रो डायमेंशन कौन आसो, तो डायमेंशन मैंने कौन आपको बाहर करने पड़े बेसीस, तो बेसीस में जितकी मैट्रिसेस आसो आम कौन कह डायमेंशन कह, तो यार जनरल फॉर्मूला कौन देखो, जिते भी क्रॉस रो आपको मैट्रिक्स दिया, जिते भी ऑर्डर दिया ताको प्रोडक्ट कर देबे, एम क्रॉस एन दिया मैंने एम एन हो, माइनस कौन करेंगे आपंकर जो जिनसा जीरो होती रोटा जीरो होती तो रोटा को माइनस करेंगे, जो कोलमटा जीरो होती तो कोलमटा को माइनस करेंगे, जमीन कि एटी से कहला कि इच रो इज 0, तो नंबर अफ रो के एम हो कि नहीं एम हो, तो एम टाक आम माइनस करदे, तो सहीटा आम पाइबा कौन नंबर अफ मैट्रिसेस इन द बेसीस, आउ से जो मैट्रिसेस नंबर आसो से बेसिकली कौन कह जाए आप डायमेंशन कहुए, जदि ये था कि सम ऑफ द ईच कॉलम इज 0, तो फिर से केस लिखी था एम एन माइनस एन इक्वल्स टू 0, ठीक अच्छे। सो यहाँ आपर डायमेंशन दैट इज ऑप्शन एटा हो राइट आंसर, एम एन माइनस एम, फॉर्मूलाटा मन रहा। अच्छा, तो यहाँ तो आपड़ करदे, ठीक अच्छे। नंबर ऑफ रो जदि 0 है सपोज करूँ एम माइनस कले, कोलम 0 है तो एन माइनस कले, तो एमती भी तो सी पारे ना कि सम ऑफ द रो भी 0 हो जाए, सम ऑफ द कोलम भी 0 हो जाए, ठीक अच्छे। रो भी 0 हो, कोलम भी 0 हो, सही केस तो सेठी डायमेंशन कौन आस, कहु जीरो आस, ना ना जीरो हेन, जीरो हेन,
সেই কেসে আপনার ডাইমেনশন হয়ে যাব এম এন মাইনস ওয়ান, ঠিক আছে, এম এন মাইনস ওয়ান। ঠিক, তো এটা হবো আপনার ডাইমেনশনের ফর্মুলা। তারপরে আউ গোটে কহিদি কি সপোজ আমি গোটে ম্যাট্রেসেস দিয়া হয়েছে, সে ম্যাট্রেসেস ট্রেসটা সপোজ করতো জিরো হোক, ঠিক আছে, ট্রেসটা যদি জিরো হোক তো সেই কেসে আপনার ডাইমেনশন কোণ আসবে, তো এটি আমাকে দিয়া হয়ে ম্যাট্রেস এন ক্রস এন অর্ডার, ঠিক আছে। তো এই কেসে ডাইমেনশন কোণ আসবে সেটা আসবে আপনার এম ইন্টু এন মাইনস ওয়ান, ঠিক আছে, যেটা আপনার সবু এলিমেন্টসর সমটা জিরো হোক, যে ফর্মুলাটা পাওয়া সেই ফর্মুলাটাই এটি হবো, ঠিক আছে। তাহলে এন ক্রস এন যদি দিয়া হয়েছে তো এর ফর্মুলা বনব এন স্কোয়ার মাইনস ওয়ান, এটা জেনারেল ফর্মুলাটা যদি আপনার গোটে ম্যাট্রিসেসর ট্রেসটা কোণ হতো জিরো হতো। এন্ড ইয়ার বেসিস কেমতি ফাইন্ড আউট করা যায় সেটা আপনার কহবি, ঠিক আছে, বেসিস কেমতি ফাইন্ড আউট করা যায় সেটা কহবি। ফার্স্ট অফ অল এত জিনিস তো বুঝে আসলে আপনার, নেক্সট আর গোটে কোশ্চেন আছে সেইটা কহবি কি বেসিস কেমতি ফাইন্ড আউট করা, ফার্স্ট এত জিনিস মাইন্ডরে করতু, ঠিক আছে। তারপরে দেখুন নেক্সট, হোয়েন মোড অফ এক্স প্লাস ওয়াই ইকুয়ালস টু মোড অফ এক্স প্লাস মোড অফ ওয়াই কমা এক্স কমা ওয়াই বিলংস টু আর যদি হোচি তো ফের কো কন্ডিশনটা স্যাটিসফাই করব, ঠিক আছে। এটা ইনইকোয়ালিটিজর কোশ্চেনটা এন্ড বহুত সিম্পল কোশ্চেনটা, বোথ সাইড্রে স্কোয়ারিং করদিন্তু, বোথ সাইড্রে স্কোয়ারিং কলে কোণ পাইবে দেখুন, এক্স প্লাস ওয়াইর স্কোয়ার ইকুয়ালস টু মোড অফ এক্স প্লাস মোড অফ ওয়াইর স্কোয়ার, ট্যাকে যদি আমি সলভ করবো আমাকে মিলবে এক্স স্কোয়ার প্লাস ওয়াই স্কোয়ার প্লাস টু এক্স ওয়াই ইকুয়ালস টু মোড অফ এক্স স্কোয়ার প্লাস মোড অফ ওয়াই স্কোয়ার প্লাস টু মোড অফ এক্স প্লাস সরি ইন্টু মোড অফ ওয়াই, তো এইটা এটা ক্যানসেল হয়ে যাব, ঠিক আছে, কিন্তু না এটা বি আমাকে এক্স স্কোয়ার মিলবে ওয়াই স্কোয়ার মিলবে, ক্যানসেল হয়ে গেল, টু টু ক্যানসেল হয়ে গেল। তো এটি দেখুন এক্স ওয়াই ইকুয়ালস টু মোড অফ এক্স এন্ড মোড অফ ওয়াই কেতবে হব, এক্স ওয়াইটা মোড অফ এক্স মোড অফ ওয়াই সহ যদি ইকুয়াল হুয়ে তা মানে প্রোডক্টটা বেসিক্যালি আপনার কোণ হচ্ছে পজিটিভ হচ্ছে না, প্রোডক্টটা পজিটিভ হচ্ছে তা মানে আমি কহিপার দিস ইজ গ্রেটর দেন ইকুয়ালস টু জিরো, ঠিক আছে। তো অপশন বিটা হয়ে যাবে রাইট আনসার। তারপরে আসছেন তো নেক্সট কোশ্চেন কু পেডাগোগি ছাড়ে দিও, দ্য ইকুয়েশন অফ দ্য ফ্যামিলি অফ সার্কেল দ্যাট টাচেস বোথ দ্য কোঅর্ডিনেট অ্যাক্সেস ক্যান বি পুট ইন দ্য ফর্ম, এটা তো আপনার দেলে সে কোণ জেনারেল ইকুয়েশন অফ এ সার্কেল, জেনারেল ইকুয়েশন অফ এ সার্কেল, তো জেনারেল ইকুয়েশন অফ এ সার্কেল জানিছেন সমস্তে কোণ হব, এটা যদি কোঅর্ডিনেট অ্যাক্সেস কু টাচ করুছি, ঠিক আছে, তার মানে এথিরে ডিস্টেন্স যেতিকি থিবো এথিরে বি ডিস্টেন্স সেতিকি থিবো, তো যদি এক্স অ্যাক্সিসের ডিস্টেন্স এইচ কমা জিরো হচ্ছে ওয়াই অ্যাক্সিসের বি ডিস্টেন্স জিরো কমা এইচ হব কি নাই হব, তো সেন্টারটা তাহলে কোণ হয়ে যাবে, সেন্টারটা হয়ে যাব এইচ কমা এইচ, তো যদি সেন্টার এইচ কমা এইচ হয়ে গেল আর রেডিয়াস এইচ হয়ে গেল তো ফের সেই কেসে ইকুয়েশন অফ সার্কেল কোণ আসবে এক্স মাইনাস এইচ রো স্কোয়ার প্লাস ওয়াই মাইনাস এইচ রো স্কোয়ার ইকুয়ালস টু এইচ স্কোয়ার, বাস ইয়াকু সলভ করে দিন্তু সেকেন্ডটা আপনার পাইযাবে, ঠিক আছে, এক্স স্কোয়ার প্লাস ওয়াই স্কোয়ার মাইনাস টু এইচ এক্স মাইনাস টু এইচ ওয়াই প্লাস এইচ স্কোয়ার ইকুয়ালস টু জিরো, সলভ হয়ে যাবে কোশ্চেনটা। তারপরে দেখো তো নেক্সট, ফর এ কমা বি বিলংস টু আর ওয়ের এ ইজ নট ইকুয়ালস টু জিরো বি ইজ নট ইকুয়ালস টু জিরো এন্ড এ গ্রেটর দেন বি যদি অছি, ঠিক আছে, এ গ্রেটর দেন বি যদি হচ্ছে তো ফের আমি যদি এর রেসিপ্রোকাল করবো তো সাইন অফ ইনইকুয়ালিটি কোণ হয়ে যাবে চেঞ্জ হয়ে যাবে রিভার্স হয়ে যাবে, তো ওয়ান বাই এ ইজ লেস দেন ওয়ান বাই বি, তো অপশন বিটা হয়ে যাবে রাইট আনসার, ঠিক আছে। তারপরে আসি যাও নেক্সট কোশ্চেন কু, টু এড অর সবট্রাক্ট এ পজিটিভ নম্বর ফ্রম বোথ সাইড অফ এন ইনইকুয়ালিটি, গোটে ইনইকুয়ালিটি যদি আমি বোথ সাইড এড করবা ইয়া ফের সবট্রাক্ট করবা তাকে কোণ কহবা এডিটিভ প্রপার্টি, ঠিক আছে, কোণ কহবা এডিটিভ প্রপার্টি সিম্পল। নেক্সট দেখুন এ ডি বাইসেক্ট দ্য এঙ্গেল এ অফ এ ট্রায়াঙ্গেল এ বি সি এন্ড মিট দ্য লাইন বি সি এট পয়েন্ট ডি সচ দ্যাট বি ডি বাই ডি সি ইকুয়ালস টু এ বি বাই এ সি, এটি আমাকে সে দিয়ে দিয়েছি, ঠিক আছে, রিলেশনটা বি দিয়ে দিয়েছি এন্ড বি সি এর ভ্যালুটা যদি কে হচ্ছে সি এর ভ্যালুটা যদি এল হচ্ছে এবি র ভ্যালুটা যদি এম হচ্ছে তো ফের ডিসি র ভ্যালুটা কেতে হবে, দেখুন এটা হয়ে গেল গোটে ট্রায়াঙ্গেল এ বি সি, এ র বাইসেক্টরটা বিসি কু ডি পয়েন্টরে ইন্টারসেক্ট করুছি, আমাকে এটি কোণ দিয়েছি দেখুন বিসি র ভ্যালুটা কে দিয়া হয়েছে, এসিটা আমাকে দিয়া হয়েছে এল, এবিটা এম দিয়া হয়েছে, রিলেশন কোণ দিয়া হয়েছে দেখুন রিলেশন দিয়া হয়েছে বিডি বাই সিডি ইকুয়ালস টু এবি বাই এসি, তো এটি আপনার কোণ করবে প্লস ওয়ান করতু বোথ সাইডে, প্লস ওয়ান যদি করবে তো আমাকে মিলবে কোণ বিডি প্লস সিডি ডিভাইডেড বাই সিডি, এটি আমাকে মিলব এ বি প্লস এ সি ডিভাইডেড বাই এ সি, রেশিওর কনসেপ্ট, ঠিক আছে, তো বিডি প্লস সিডি কোণ হয়ে যাব বিসি হয়ে যাব, বিসি মানে কে, কে বাই সিডি ইকুয়ালস টু এ বি প্লস এ সি, তো এটা হয়ে যাব এম প্লস এল ডিভাইডেড বাই এ সিটা কোণ হয়ে যাব এল হয়ে যাব, তো আমাকে দরকার হচ্ছে সিডি র ভ্যালুটা, তো সিডি র ভ্যালুটা কোণ আসবে কে এল ডিভাইডেড বাই এম প্লস এল, তো এটা হয়ে যাব সিডি, সো এটা দিয়ে হয়েছে আমাকে অপশন এ রে, তো অপশন এ হয়ে যাব রাইট আনসার, ঠিক আছে। তারপরে যাব নেক্সট কোশ্চেন কু,
इनवर्स अफ 19 मोड 141 तो यहाँ भी आप कनकुरेन्स मडुल रिलेसन आसा तो ये से पचारा 19 रनवर्स टा कौन हम ठीक अच्छे सो एक्स कनकुरेन्स टू 19 इनवर्स मोड 141 ठीक अच्छे मोड 141 तो ये जब आम 19 टा को एपटे मल्टीप्लाई करवा तो आमको कौन मिल 19 एक्स कनकुरेन्स टू 1 मोड 141 मिल कि नहीं मिल तो ये बेसिकली आप देखते हैं 19 सहित कौन एम मल्टीप्लाई करवा जहाद्वे कि आमको कौन मिल रिमाइंडर 1 मिल तो आप पुट करके देखी दिखाँ 19 सहित 51 थे डिवाइड करके देखो 141 आस एंड 52 थे करके देखो तो 52 आप रिमाइंडर 1 मिल देखो 19 इंटू 52 जब करेंगे तो यार भैल्यूटा के 988 आसो या 141 करेंगे तो आप पाइबे के रिमाइंडर 1 पाइबे 988 141 7 गले के 7 8 9 तो 1 आस रिमाइंडर तो ताहले हमरो राइट आंसर कौन हो 52 हो ठीक अच्छे या फिर आपण मैंने मेथड यूज करेंगे कौन देखो 19 रो पावर 5 ऑफ 141 माइनस 1 तो ये टी लेंदी हो ठीक अच्छे ये आप 141 बाहर करेंगे गोटे बहुत ही बड़ नंबर आसो तो ये आपको लेंदी हो तो से मल्टीप्लिकेशन मेथड कराटा इजी हम तो क्वेश्चन को लेकिन आपड़ा अप्रोच लगे कि कोई क्वेश्चन में कोई मेथड यूज कले आपको जल्दी हम कम टाइम सल्व हो पार्टी नेक्स्ट देखो इफ एक्स पावर 4 माइनस 3x प्लस 5 इज डिवाइडेड बाय 2x माइनस 1 देन द रिमाइंडर इज तो रिमाइंडर कौन आसो सिंपल ये आपड़ा पुट करेंगे कौन 2x माइनस 1 इक्वल्स टू 0 तो एक्स रैल्यू के 1 बै 2 ये पुट कर दिखाँ 1 बै 2 तो आमको कौन मिलेगा देखो 1 बै 16 माइनस 3 बै 2 प्लस 5 एलसीएम 16 1 माइनस 24 प्लस 80 तो यार भैल्यूटा आसो 57 डिवाइडेड बै 16 ठीक अच्छे तो ऑप्शन ए इज द राइट आंसर तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इफ इन पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन द इक्वेशन आर कंसिस्टेंट ठीक अच्छे जदि आपको दिखाई दुईटा इक्वेशन कंसिस्टेंट देन कौ कंडीशन से कंसिस्टेंट हे कंसिस्टेंट मानने सल्यूशन एक्जिस्ट करुव पारलाल तो कंसिस्टेंट हे ठीक अच्छे इंटरसेक्टिंग कंसिस्टेंट हे या फिर कंसिस्टेंट मैंने गोटे पर आउ गोटे आसगला जब कंसिस्टेंट हो तो यही केस कौन हम कंसिस्टेंट हम सिस्टम ऑफ इक्वेशन सो ऑप्शन बी इज द राइट आंसर तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन टू हाउसेस आर इन फ्रंट ऑफ इच अदर बोथ हैव अ चिमनीज ऑन देयर टॉप द लाइन जॉइनिंग द चिमनीज मेक एन एंगल ऑफ 45 डिग्री विद द ग्राउंड हाउ फार आर द हाउसेस इन मीटर फ्रॉम इच अदर इफ वन हाउसेस इज 25 मीटर एंड अदर इज 10 मीटर हाइट तो आमको से देला कौन देखो ये गोटे घर देला एंड ये गोटे सपोज करूँ घर देला ठीक अच्छे दुईटा हाउस रे कौन अच्छी चिमनी लगे कि अच्छे तो सी आमको कौन कहला से आमको कहला कि ये जो चिमनी रो जदि आम आउ गोटे चिमनी को जॉइन करवा तो से ग्राउंड सहित तो एंगल के बनाऊँच से 45 डिग्री आमको ये दे दीजिए गोटे हाउस रहा हाइट हूँ 10 मीटर आउ गोटे हाइट हूँ 25 मीटर ताने ये आपर ओबियसली 10 मीटर हम एंड यहाँ के 15 मीटर तो जदि ये आपने कौन लगे ट्रिग्नोमेट्री 1045 लगे ठीक अच्छे 1045 तो 15 डिवाइडेड बाय दिस तो ये जो डिस्टेंस आसो ये ग्राउंड डिस्टेंस आसो तो ये एक्स कर दिखाँ तो एक्स रैल्यू के 15 पाइबे तो आमको से कही दुईटा हाउस भितर डिस्टेंस के 15 मीटर सो ऑप्शन बी इज द राइट आंसर तापर नेक्स्ट देखो टू अनबायस्ड कॉइन आर टॉस्ड दुईटा आम अनबायस्ड कॉइन को जिते टॉस कले व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ एटमोस्ट वन टेल गोटे टेल आसवर आपर प्रोबेबिलिटी के तो जदि आम एटे सैंपल स्पेस लिखा कौन आसो हेड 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 टेल टेल हेड एंड टेल टेल आसो तो देखो एटमोस्ट वन टेल मैंने मिनिमम तो जीरो भी आसपे ठीक अच्छे तो मिनिमम जीरो ये गोटे अच्छे ये गोटे अच्छे ये गोटे तो इवेंट रो आपर नंबर के 3 हो सैंपल स्पेस 4 अच्छे तो प्रोबेबिलिटी हो 3/4 ठीक अच्छे तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के डू द इक्वेशन रिप्रेजेंट कॉन्सिडेंट लाइन मैंने इनफिनिटी सॉल्यूशन इनफाइनाइट सॉल्यूशन 3/6 इक्वल्स टू माइनस 1 डिवाइडेड बाय माइनस के तो के रैल्यूटा के 2 आसो तो 2 इज द राइट आंसर तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन द सम ऑफ द डिजिट्स ऑफ टू डिजिट नंबर इज 9 ठीक अच्छे टू डिजिट नंबर डिजिट्स मानक सम हो 9 तो देखी दिखाँ सम कौटी कौटे 9 अच्छी फर्स्ट अच्छी सेकेंड अच्छी एंड लास्ट अच्छे यही तीन टे अच्छी एंड से कहला 27 जो आम एड कर नंबर टा रिवर्स हो जाए तो ये 27 एड करके देखो 7, 13, 5, 63 रिवर्स होगा तो दुईटा देखो कंडीशन सैटिस्फाई करुच्छे मैंने ऑप्शन एट हम राइट आंसर ठीक अच्छे आउ चेपरे किसी दरकार नहीं देखो नेक्स्ट इफ द रेडियाई ऑफ ए सर्कुलर एंड ऑफ ए कॉनिकल बकेट आर 28 सेंटीमीटर एंड 7 सेंटीमीटर तो कॉनिकल बकेट बकेट देला मैंने कौन से आपको कौ फिगर टा कथा कहु कहुत तो ठीक है
ଆଗକୁ ମନେ ପଡ଼ୁଛି କେଉଁ ଫିଗର କଥାଟି ସେ କହୁଛି? କନିକାଲ ବକେଟ, ଭଲସେ କୁହନ୍ତୁ। ୟେସ୍, ଫ୍ରଷ୍ଟମ କନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି। ଫ୍ରଷ୍ଟମ କନ୍ କଥା କହିଲା, ବାଲ୍ଟି ନା। ତ ରେଡିୟସ୍ ହେଲା 28, ସେକେଣ୍ଡ ହେଲା 7 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ହାଇଟ୍ ଦେଇଦେଲା 45। ତ ସେ କହିଲା କେପାସିଟି ଅଫ୍ ଦ ବକେଟ୍, ମାନେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ କାଲକୁଲେଟ୍ କରିବେ। ଭଲ୍ୟୁମ୍ର ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ? ପାଇ ଏଚ୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ 3 ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍, ସ୍ମଲ୍ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍, କ୍ୟାପିଟାଲ୍ ଆର୍ ଇଣ୍ଟୁ ସ୍ମଲ୍ ଆର୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ଫର୍ମୁଲା। ତ ପୁଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ ଏଇଠୁ 22/7 ଇଣ୍ଟୁ 1/3, ହାଇଟ୍ ହେଇଗଲା 45 ଇଣ୍ଟୁ 28ର ସ୍କୋୟାର ହେଇଯିବ 784, 7ର ସ୍କୋୟାର 49 ଆଣ୍ଡ 28 ଇଣ୍ଟୁ 7 65, 196। ତ ୟାକୁ ଫେର୍ କ୍ୟାନସଲ୍ ଆଉଟ୍ କରିବେ, 15 ଆସିବ। ତ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଇ କରନ୍ତୁ, ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଇ କଲେ କେତେ ପାଇବେ? 300, ଗୋଟେ ତ ଆସୁଛି 330 ଇଣ୍ଟୁ 147, 330 ଇଣ୍ଟୁ 147 ଦାଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 48510। ଏତିକି ଆସୁଛି ସମସ୍ତଙ୍କର, 48510 ସେଣ୍ଟିମିଟର କ୍ୟୁବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫ୍ରଷ୍ଟମ୍ କ'ଣ, ୟା ଫେର୍ ବକେଟ୍ର କେପାସିଟି, ଠିକ୍ ଅଛି। ବସ୍ ଫର୍ମୁଲା ହିଁ ପୁଟ୍ କରିବାର ଥିଲା ଆଣ୍ଡ କାଲକୁଲେସନ୍ କରିବାର ଥିଲା। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଦ ଡାଇମେନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ଭେକ୍ଟର ସ୍ପେସ୍ ଅଫ୍ ଏ ସ୍କେଲାର ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଅଫ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଏନ୍ କ୍ରସ୍ ଏନ୍ ହୁଜ୍ ଟ୍ରେସ୍ ଇଜ୍ 0। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ସେ ଆମକୁ ଗୋଟେ ଦେଲା କ'ଣ, ସ୍କେଲାର ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଯାହାର ଟ୍ରେସ୍ଟା ହେଉଛି 0, ଠିକ୍ ଅଛି, ଟ୍ରେସ୍ ହେଉଛି 0 ଆଣ୍ଡ ମେଟ୍ରିକ୍ସର ଅର୍ଡ଼ର ଦିଆହେଇଛି ଏନ୍ କ୍ରସ୍ ଏନ୍। ତ ଏଠି ସେ କହିଲା ଡାଇମେନ୍ସନ୍ଟା କ'ଣ ହେବ, ଡାଇମେନ୍ସନ୍ଟା କ'ଣ ହେବ? ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅଲ୍ ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ କି ଏଠି ଆପଣଙ୍କର ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା କେଉଁ ମେଟ୍ରିକ୍ସ କଥା ସେ କହୁଛି? ଏନ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ 1, ଠିକ୍ ଅଛି। ଓକେ, ଏନ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ 1ଟା ସେଇଟା ମୁଁ ଯେଉଁ କହିଥିଲି ସେଇଟା ଜେନେରାଲ୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ପାଇଁ, ବଟ୍ ଏଠି ଯେଉଁ ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ହେଉଛି ଗୋଟେ ସ୍କେଲାର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ। ସ୍କେଲାର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ମାନେ କେ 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 ଉପରେ 0, ତଳେ 0, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସ୍କେଲାର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସର ସେ କହିଲେ ଟ୍ରେସ୍ଟା 0 ହେଇଯିବ। ଟ୍ରେସ୍ ମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ କେ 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 ସବୁଗୁଡ଼ାକ ଆପଣଙ୍କର ଇକ୍ୱାଲ୍ ହେଉଥିବା ଦରକାର। ତ ଇକ୍ୱାଲ୍ ନମ୍ବର ସମ୍ଟା 0 କେତେବେଳେ ହେବ? ଯେତେବେଳେ କି ସବୁ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ 0 ହେଉଥିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ସବୁ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ 0 ହେଉଥିବେ, ତା ମାନେ ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା ବେସିକାଲି ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର 0 ମେଟ୍ରିକ୍ସ, ଠିକ୍ ଅଛି। ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା କ'ଣ? ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା ହେଉଛି 0 ମେଟ୍ରିକ୍ସ। ଯଦି ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା 0 ମେଟ୍ରିକ୍ସ ତାହେଲେ ତାର ରେଙ୍କ କେତେ ହେଇଯିବ? ସରି, ରେଙ୍କ ହେଉଛି ଡାଇମେନ୍ସନ୍। ଡାଇମେନ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେଇଯିବ? 0 ହେଇଯିବ, କାହିଁକିନା ତାର ରେଙ୍କ ବି 0, ସବୁ କିଛି ତାର 0, ଠିକ୍ ଅଛି। ରେଙ୍କ 0, ଡାଇମେନ୍ସନ୍ 0, ନଲିଟି 0, ସବୁ କିଛି 0। ତ ଅପସନ୍ 4ଟା ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏବେ ମୁଁ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଉଛି, ସପୋଜ୍ କରନ୍ତୁ ଆମ ପାଖରେ ଗୋଟେ 2x2 ଅର୍ଡ଼ର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। 2x2 ଅର୍ଡ଼ର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଅଛି ଯାହାର କି ଟ୍ରେସ୍ଟା ସପୋଜ୍ କରନ୍ତୁ ହେଉଛି କ'ଣ, 0 ହେଉଛି। ତ ୟାର ଡାଇମେନ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେବ କୁହନ୍ତୁ, ୟାର ଡାଇମେନ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେବ? ଏଇଟା ବୁଝିଆସିଲା ନା କେମିତି ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର 0 ମେଟ୍ରିକ୍ସ ହେଉଛି? ଏଇଟା ବୁଝି ଆସିଲା କି ନାହିଁ କେମିତି 0 ମେଟ୍ରିକ୍ସ ହେଲା? 2x2 ଅର୍ଡ଼ର୍ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଡାଇମେନ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେଇଯିବ? 2ର ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ 1, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 4 ମାଇନସ୍ 1 କେତେ ହେଇଯିବ? 3 ହେଇଯିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। 3 ଇଜ୍ ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ତ ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା କି ୟାର ବେସିସ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ କ'ଣ ହେବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ବେସିସ୍ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ କ'ଣ ହେବ ଦେଖନ୍ତୁ, ସପୋଜ୍ ମୁଁ ଗୋଟେ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଲେଖିଲି 2x2 ଅର୍ଡ଼ର୍ ଏ ବି ସି ଆଣ୍ଡ ଡି। ତ ୟାର ଟ୍ରେସ୍ଟା 0 ହେବ ମାନେ କ'ଣ? ଟ୍ରେସ୍ଟା 0 ହେବ ମାନେ ଆମେ କରିପାରିବା ଏ ପ୍ଲସ୍ ଡି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ 0, ତା'ମାନେ ଡିର ଭ୍ୟାଲୁଟା ବେସିକାଲି କ'ଣ ଆସିବ? ମାଇନସ୍ ଏ ଆସିବ। ତ ଡି ଜାଗାରେ ମୁଁ ଲେଖିପାରିବି କ'ଣ, ମାଇନସ୍ ଏ ଲେଖିପାରିବି କି ନାହିଁ? ଲେଖିପାରିବି। ତ ବେସିସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଦେଖିବା କି ତିନିଟା ବେସିସ୍ ଆସୁଛି କି ନାହିଁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟାକୁ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି, ଏଇଟାକୁ ଏବେ ମୁଁ ଜେନେରାଲ୍ ଫର୍ମରେ ଲେଖିବି। ଗୋଟେ ଲେଖିବି ଏ ଇଣ୍ଟୁ, ଠିକ୍ ଅଛି, ଏ ଇଣ୍ଟୁ 1 0 0 -1, ଠିକ୍ ଅଛି। ସେକେଣ୍ଡ ବି କମନ୍ ନେଇଯିବି, ବି କମନ୍ ନେବି, ଯଦି ଏଟାକୁ 0 କରିବି, ବିଟାକୁ 1 କରିବି, ସିଟାକୁ 0 କରିବି, ଏଇଟାକୁ 0 କରିବି। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ ସି ଲେଖିବି, ସିଟାକୁ ଯେତେବେଳେ ଲେଖିବି ଏକୁ 0 କରିବି, ବିକୁ 0 କରିବି, ସିଟାକୁ 1 ରଖିବି, ବାକିଟାକୁ 0 କରିବି। ତ ଏଇ ତିନିଟାକୁ ଯଦି ଆପଣ ଏଡ୍ କରିବେ ଫର୍ଦର ଏଇ ମେଟ୍ରିକ୍ସଟା ହିଁ ପାଇଯିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଇଠି ଯେଉଁ ଆପଣ ପାଇଲେ ଭ୍ୟାଲୁଟା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁ, ସେକେଣ୍ଡ ଭ୍ୟାଲୁ, ଥାର୍ଡ ଭ୍ୟାଲୁ, ଏଇଟାକୁ ଯଦି ଲେଖିବେ V1, V2, V3, ଏଇ ତିନିଟା ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ବେସିସ୍। ଆଉ ଏଇଗୁଡ଼ାକ ହେଇଗଲା ଆପଣଙ୍କର କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁଜ୍, ଠିକ୍ ଅଛି, କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁଜ୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ୟାର ଲିନିୟର୍ କମ୍ବିନେସନ୍ଟା କ'ଣ କରୁଛି, ଭେକ୍ଟରଟାକୁ ଜେନେରେଟ୍ କରୁଛି କି ନାହିଁ? ଜେନେରେଟ୍ କରୁଛି। ତ ସେଇଟାକୁ ହିଁ କୁହାଯାଏ ଲିନିୟର୍ ସ୍ପାନ୍, ଠିକ୍ ଅଛି, ଲିନିୟର୍ ସ୍ପାନ୍।
आ जदि आमको एटा सपोज करूँ जीरो मैट्रिक्स दिया जाए तो जीरो मैट्रिक्स मैंने एटा नॉन जीरो अच्छी एटा भी नॉन जीरो अच्छी एटा भी नॉन जीरो अच्छी तेल जीरो किए हम जीरो हम ए रैल्यूटा जीरो हम बी रैल्यूटा जीरो हम सी रैल्यूटा जीरो हम तो ये जिनसा हो आपको लिनियर इंडिपेंडेंस ठीक अच्छे तो दुईटा सैटिस्फाई कला मैंने बेसीस कहुए सिंपल सेमती आप बेसीस कैलकुलेट करेंगे। अच्छा मुझे गोटे मैट्रिक्स आपको लिखिकी दूँ सपोज करूँ ए बी सी हूँ गोटे मैट्रिक्स तो यार बेसीस गुड़ाक कौन कौन आस कहु सिंपल गोटे गोटे को आपण कॉमन नहीं जानतु मैट्रिक्स बनातु बेसिस पाइजे ठीक अच्छे ए को जब कॉमन ने कौन आसो वन जीरो जीरो बी को जब कॉमन ने कौन आसो जीरो वन जीरो सी को जब कॉमन ने कौन आसो जीरो जीरो वन आसो तो ये भैल्यूटा होगा वि ओन यहाँ होगा वि टू ये वि थ्री तो ये तीन टाक कौन कह आम बेसिस ऑफ दिस ठीक अच्छे यहाँ हूँ आपंकर आर थ्री वेक्टर स्पेस ठीक अच्छे आर थ्री वेक्टर स्पेस मैंने थ्री टपल्स तीन टा भैल्यू अच्छे कह थ्री टपल्स तो युवाक ये आपंकर बेसीस आपको कह जाए कौन स्टैंडर्ड बेसीस ठीक अच्छे या आपर रिप्रेजेंट कराए इ ओन या रिप्रेजेंट कराए इ टू या रिप्रेजेंट कराए इ थ्री युवाक कहुए स्टैंडर्ड बेसीस ऑफ आर थ्री तो जब के क्वेश्चन में आपको एमती पचारे कि स्टैंडर्ड बेसीस ऑफ आर थ्री तो स्टैंडर्ड बेसीस ऑफ आर थ्री कौन आसो वन जीरो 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 वन जीरो सेटा को आप कुलम फॉर्म लिखु रो फॉर्म लिखु नो मैटर जहाँ लिखे चलो ठीक अच्छे युवाक हो स्टैंडर्ड बेसिस ऑफ आर थ्री सेम टू सेम कहुत स्टैंडर्ड बेसिस ऑफ आर टू कौन कौन आसो स्टैंडर्ड बेसिस ऑफ आर टू मैंने नंबर ऑफ टपल्स के नंबर ऑफ टपल्स टू हो नंबर ऑफ टपल्स टू तार बेसिस कौन कौन आसो आर टू पाई यस वन कमा जीरो जीरो कमा वन ठीक अच्छे युवाक हो रहा स्टैंडर्ड बेसिस सेम टू सेम आर फोर पाई आर फाइव पाई आर एन पाई कैलकुलेट करेंगे ठीक ओके तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग करेक्टली एक्सप्रेस साइन 160 डिग्री इन टर्म्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जदि आम 160 को एक्सप्रेस करवा सेटा को आम लिखिपर कौन साइन 180 माइनस 20 डिग्री ठीक अच्छे 160 को आम एम लिखिपर तो सही आसो आम साइन 20 तो साइन 20 हो रहा राइट आंसर दैट इज ऑप्शन डी। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इफ ए कैपेसिटी सी ऑफ ए लिफ्ट इज एट मोस्ट 1200 पाउंड इट मीनस दैट आर फोर पाई एमती आसो तो सी कहला गोटे लिफ्टर कैपासीटी हूँ 1200 पाउंड तमें कौन कैपासीटी मैंने सेको ताठ कम मैंने बेसी करें ठीक अच्छे तो सी रैल्यूटा कौन आसो लेस देन इक्वल्स टू 1200 मैंने सी इक्वल्स टू जापर या फिर ताठ कम नहीं पार ताठ अधिक नहीं पार ना ठीक अच्छे जमीक गोटे ग्लास अच्छी गोटे ग्लास कैपासीटी सपोज करूँ 2 लिटर अच्छी तो 2 लिटर से कम पा रखिपार या फिर 2 लिटर रखिपार ताठ तो अधिक रखिपार ना तो दैट इज द मीनिंग ऑफ कैपेसिटी। तापर आ जातु नेक्स्ट क्वेश्चन को द स्लोप ऑफ द लाइन परपेंडिकुलर टू द लाइन 2y + 6x इक्वल्स टू 24 यार स्लोपटा कौन आसो कहतु ठीक अच्छे स्लोप कौन हम सिंपल क्वेश्चन फर्स्ट ऑफ ऑल यही लाइन स्लोपटा आपने बाहर करूँ ये लाइन स्लोपटा कमी बाहर करेंगे फर्मूला मन अच्छे स्लोप ऑफ द स्ट्रेट लाइन जदि फर्मूला मन ना तो आप कौन करेंगे पॉइंट गुड़ाक बाहर करदे ठीक अच्छे एक्स एक्सीस वाई एक्सीस पॉइंट बाहर करदे तो एक्स एक्सीस देखो पॉइंट कौन आसो वाईटा को जीरो कर दिखाँ ये जीरो करदे जब भैल्यू के पाए 4,0 एक्स सरी वाई एक्सीस कौन आसो एक्सटा को जीरो कर दिखाँ एक्सटा को जीरो करदे कौन पाए 0,12 पाए तो एवं कैलकुलेट करूँ स्लोप एम वाटा के 0,-12 दैट इज -12 4-0 तो ये 4 आसो तो यार भैल्यूटा पाइले कहते -3 तो से कहला यार परपेंडिकुलर लाइन स्लोप तो परपेंडिकुलर लाइन मैंने स्लोप प्रोडक्ट के -1 तो एम टू रैल्यूटा के लिए -1 डिवाइडेड बाय एम वन दैट इक्वल्स टू -1 डिवाइडेड बाय -3 दैट इक्वल्स टू 1/3 तो 1/3 हिज राइट आंसर ठीक अच्छे आइदर डायरेक्ट फॉर्मूला लगे दिखाँ ठीक अच्छे या फिर आप पॉइंट बाहर करके करूँ जमती भी सुइटेबल हो करूँ सिंपल। तापर देखो नेक्स्ट व्हाट इज द बेस्ट डिस्क्रिप्शन ऑफ -4 -4 को किए सब बहुत ही भलसे डिस्क्राइब कर इरेशनल नंबर -4 टा कौन इरेशनल नंबर कि केवे नुह होल नंबर ओब्वियसली केवे नुह इंटीजर रेशनल नंबर रियल नंबर ओब्वियसली -4 इज इंटीजर रेशनल नंबर भी रियल नंबर भी तो यहाँ सैटिस्फाई करुच्छे ठीक अच्छे तापर ऑप्शन 4 भी देखी दिखाँ कौन दिखाई रेशनल नंबर रियल नंबर इंटीजर देनी तो सब अधिक भलसे डिस्क्राइब किए कर थर्डटा करुच्छे तो थर्डटा हो रईट आंसर। तापर नेक्स्ट देखो इफ बी स्क्वायर -4ac ग्रेटर देन 0 जदि हुए एंड परफेक्ट स्क्वायर हो जाए ठीक अच्छे तो फिर से केस्रे रूट्सटा कौन आसो रूट्सटा ओब्वियसली रेशनल आसो कि नहीं कहीं ग्रेटर मैंने रियल नंबर
एंड एटा जदि आपनकर कोन होची परफेक्ट स्क्वायर होची तो हमकु नंबर ही मिलिबो जनरली, तो सेटा फ्रैक्शन रे मिलि पारे या फिर हमकु नेचुरल नंबर या फिर इंटीजर मिलि पारे। ठीक अछि, तो सेटा को हम रियल नंबर कहि परिबा। तापर देखंतु नेक्स्ट, फॉर एक्स वाई जेड इफ एक्स ग्रेटर देन वाई, वाई ग्रेटर देन जेड एंड एक्स ग्रेटर देन जेड, एटा तो आपनकर रिलेशन। ठीक अछि, सेट थ्योरम रिलेशन फंक्शन, रिलेशन फंक्शन आमे कोन करंथि ए कॉमा बी, बी कॉमा सी, तामने ए कॉमा सी होतबा दरकार। तो एटा को रिलेशन को आसे, एटा को आसे ट्रांजिटिव रिलेशन। देखंतु सेही जिनसटा एठी होची, एक्स टा वाई रु अधिक होची, वाई टा जेड रु अधिक, तामने एक्स टा जेड रु अधिक। तो एटा सिंपल आपनकर ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी। ठीक अछि, ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी, यस, बहुत बढ़िया। तापर नेक्स्ट देखंतु, द वर्टिसेस ऑफ द ट्रायंगल फॉर्मड बाय द लाइन 5x माइनस वाई इक्वल्स टू 5, x प्लस 2y इक्वल्स टू 1, 6x प्लस y इक्वल्स टू 17। तो ये आप ऑप्शन पुट करके देखी पारे। ठीक अच्छे, तो फर्स्ट और सेकंड रे देखो, 1.0 1.0 समान अच्छी, 2.5 2.5 समान अच्छी। तो आम देखिपर कौन जोटा समान ना से पुट करके देखिपर, जब आम -3 -1 को पुट करवा तो कैसे आसी -15 प्लस 1 कौन 5 आसू कि आसुनी, तामने फर्स्टा कैनसल हो गला। तापर सेकेंडटा पुट करके देखो, सेकेंडटा जब पुट करेंगे 3.-1 तो सहीटा के देखते 15+1 15+1 ये तो 16 ही होची। सैटिस्फाई करो छी ते भल से देखन तो कौन माने 3-2 1 18-1 17 वर्टिसेस, वर्टिसेस माने एटा गोटे लाइन, एटा गोटे लाइन, एटा गोटे लाइन, तीनटा जाक पॉइंट सैटिस्फाई करेंगे ना, तीनटा जाक लाइन को, सॉरी सॉरी, तीनटा जाक लाइन को तो नुह, दुटा को सैटिस्फाई करेंगे ना, दुटा को, सॉरी सॉरी सॉरी, ये हमको सॉल्व ही करिया को पड़ो, ऑप्शन रु तो ये पॉसिबल नुह। तो गोटे हमको दिया जाए 5x-y = 5, तो 5x-y = 5, नेक्स्ट एटा को सॉल्व कर दूँ, तो 6x+y = 17 एड करदे हमको कितने मिले 11x = 22। तो एक्स रैल्यूटा के आसा 2 आसा, एक्स रैल्यूटा जब 2 होगा तो फिर वाई रैल्यूटा के 5x-5 10-5 कले 5 आस। तो गोटे हूँ 2.5, तो 2.5 कौटी कौटी अच्छी फर्स्ट सेकेंड फोर्थ, ये कैनसल होगा। तापर आउ का सल्व करवा एंड या सल्व कर दिखाँ। ठीक अच्छे, 5x-y = 5, ये 5 मल्टीप्लाई कर दिखाँ, 5 मल्टीप्लाई कले आस 5x+10y = 5, माइनस करदे के -11y = 0, वाई रैल्यू हो जाए 0। जदि वाई रैल्यूटा 0 हो गला तो एक्स रैल्यूटा के 5x = 5, तो एक्स रैल्यूटा 1 आसो, तो 1.0, तो 1.0 कौटी कौटी अच्छे फर्स्ट अच्छे सेकेंड अच्छे, तो फोर्थ से कैनसल हो गला। तापर या सल्व करने पड़ो, या सल्व करदे आमको 3.-1 मिल जाव, तो ऑप्शन 2टा हो रईट आंसर। तो चेक करने ना 3.1 आस, चेक कर दिखाँ, 6x+12y = 6, 6x+y = 17, माइनस कले के 11y = -11, तो वाई रैल्यूटा -1 आसीगला, वाई रैल्यूटा जब -1 तो एक्स रैल्यूटा के 1-2y 1+2 दैट इक्वल्स टू 3, यस, एक्स टा 3 वाई टा -1, सो ये आसने सेकेंड आपको राइट आंसर हो। ठीक अच्छे, ओके, तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द डेरिवेटिव ऑफ कोस इन कोस इनवर्स कॉटेक्स, यार डेरिवेटिव जब आम करवा डेरिवेटिव के देखो, -1/(1-cot²) एक्स रूट आवर एंड कॉटेक्स डेरिवेटिव के -cos², तो या जब सल्व करेंगे सहीटा आसो आपको cos²x डिवाइडेड बै 1-cot² एक्स रूट आवर। ठीक, तो ऑप्शन एटा राइट आंसर। तापर जावा नेक्स्ट क्वेश्चन को, सो नेक्स्ट क्वेश्चन, टेकन एनी 3 कंसेक्यूटिव इवेन नंबर्स एंड फाइंड देयर प्रोडक्ट, तो आम एक तीन टा कौन से भी नंबर नहीं जाए 2, 4, 6 प्रोडक्ट कले के 48 आस, तो 48, तो द प्रोडक्ट ऑफ एनी 3 कंसेक्यूटिव इवेन नंबर इज डिविजिबल बाय 4। ठीक अच्छे, सेकेंड टा डिविजिबल बाय 6, ये भी ठीक अच्छे, प्रोडक्ट ऑफ एनी 3 कंसेक्यूटिव नंबर इज इवेन, ये भी ठीक अच्छे, तो ऑल द ऑप्शन गिवन ऑप्शन आर करेक्ट, तो ऑप्शन 3 टा हो राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, कंसीडर द कोसाइन रूल ऑफ ए ट्रायंगल एबीसी, तो जब ट्रायंगल एबीसी दिया है तो कोसाइन रूल जब आम से लगे, तो कोसाइन रूल से कहते हैं व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन डिस्क्राइब द पॉसिबल मेजर्स ऑफ एंगल ए। ठीक अच्छे,
तो एंगल ए इज राइट एंगल, एटा भी बाहरी पारिबो। एंगल ए इज ऑब्ट्यूस एंगल, एटा भी बाहरी पारिबो। एंगल ए इज एक्यूट एंगल, एटा भी बाहरी पारिबो। ठीक अछि, तो सब गुडा को आपनकर एंगल ए रो पॉसिबल मेजर्स दउछि, सामने ऑल द गिवन ऑप्शंस आर करेक्ट। कहीं ना कोसाइन रूल रे आपनकर कोन आसे, देखंतु कोस ए रो वैल्यूटा कोन आसे, सेटा हिजे बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2bc। सेम टू सेम कोस बी रो वैल्यूटा केते आसीबो, सेटा आसीबो ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2ac। सेम टू सेम सी पे बाहर कर परबे। ठीक अछि, एंड साइन रूलटा कोन कहे, ए बाय साइन ए प्लस बी बाय साइन बी प्लस सी बाय सॉरी इक्वल्स टू सी बाय साइन सी। एउटा को मन अछि तो कोसाइन रूल, साइन रूल, या फिर मन नहीं तो ये क्वेश्चन टा तो प्रॉब्लमेटिक नथिला, सिंपल देइथिला। तापर नेक्स्ट देखंतु, इफ एक्स स्क्वायर माइनस वन इज ए फैक्टर ऑफ ए एक्स पावर फोर, माने देखंतु ए एक्सप्रेशन रो एटा होची फैक्टर, ता माने याकु जदि आपण ब्रेक करबे एक्स प्लस वन आसीबो, एक्स माइनस वन आसीबो, तो जदि एटा फैक्टर होची तो ए सब भी फैक्टर हबो। ठीक अछि, तो आम जब पुट करवा कौन देखो, एक्स जगह माइनस वन रखा, तो माइनस वन रखिले कौन मिले देखो, ए माइनस बी प्लस सी माइनस डी प्लस इ इक्वल्स टू जीरो। तो आमको यू मिल जाए ए प्लस सी प्लस इ इक्वल्स टू बी प्लस डी। तो यहाँ कौटे दिखाई ऑप्शन बी रे, तो ऑप्शन बी राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, व्वेन द स्क्वे व्वेन द सरफेस एरिया ऑफ ए स्पीयर इज डिवाइडेड बाय द स्पीयर वॉल्यूम। ठीक अच्छे, सरफेस एरिया हूँ फोर पाई आर स्क्वेयर, या डिवाइड करवा वॉल्यूम रे फोर बाय थ्री पाई आर क्यूब, तो यार वैल्यूटा होगी वन बाई एटीन। तो फोर पाई कैंसल, आर स्क्वायर कैंसल, तो थ्री बाई आर इक्वल्स टू वन बाई एटीन। तो आमको से कहला रेडियसटा के रेडियसटा के क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँ, थ्री इंटू ए टेन फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर हो राइट आंसर, दैट इज ऑप्शन सी। ठीक अच्छे, तापर देखते नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी टर्म्स आर देयर इन द फॉलोइंग जीपी। तो जीपी सीरीज दिखाई, जीपी सीरीज रो एनथ टर्मटा कौन आसे, एनथ टर्म फॉर्मूला होगी ए इंटू आर रो पावर एन माइनस वन, एंड सम रो फॉर्मूला कौन, ए इंटू वन माइनस आर पावर एन डिवाइडेड बाय वन माइनस आर, एंड इनफाइनाइट जीपी समटा हो ए डिवाइडेड बाय वन माइनस। ठीक, तो आमको नंबर ऑफ टर्म्स कैलकुलेट कर लास्ट टर्मटा आमको दिखाई, तो ये आम पुट कर, तो एटा हो फाइव, आरटा कौन हो, आरटा हो फोर, फोर र पावर एन माइनस वन इक्वल्स टू टू जीरो फोर एट जीरो को जब आम ब्रेक करवा फाइव रे, फोर जीरो नाइन सिक्स, तापर या फोर रे ब्रेक करेंगे तो सीटा आपके आसो फोर र पावर सिक्स आस। तो 20480 को आप जब फैक्टराइज करेंगे तो फाइव इंटू फोर रो पावर सिक्स आसो करके देखी दिखुं। ठीक अच्छे, इतनी आसो तो सही कौन लिखिपर फाइव इंटू फोर रो पावर सिक्स, फाइव फाइव कैनसल आउट हो, तो एन माइनस वन टाइम हो सिक्स, तो एन रैल्यूटा के सेवेन, तो नंबर अफ टर्म्स के आम पाखे सेवेन अच्छे, सेवेन इज द रईट आंसर। तापर नेक्स्ट देखंतु, द जॉइंट इक्वेशन ऑफ द बाइसेक्टर ऑफ द एंगल बिटवीन द लाइंस रिप्रेजेंटेड बाय ए एक्स स्क्वायर प्लस टू एच एक्स वाई प्लस बी वाई स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो। तो एठी देखंतु से कहले कि गोटे एंगल्स रो दुईटा लाइन जो अच्छी, तो तार बाइसेक्टर इक्वेशन टा केते हो। ठीक अच्छे, तामने एठी आपनकर दुईटा लाइन रो आपनकर कंबाइंड इक्वेशन टा पचारि, तो यार डायरेक्ट फॉर्मूलाटा होछि देखंतु, ए फॉर्मेटटा मन रखबे, डायरेक्ट फॉर्मूलाटा एठी दिया हे एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय ए माइनस बी इक्वल्स टू एक्स वाई डिवाइडेड बाय एच, यहाँ डायरेक्ट फॉर्मूलाटा। तो यू आपने कंबाइंड इक्वेशन टा कैलकुलेट करेंगे, यार कैलकुलेशन भी अच्छे, कैलकुलेशन लेंदी हम। ठीक अच्छे, कैलकुलेशन भी बाहर करके आप देखिपारे, सपोज आमको इक्वेशन दिखाई एक्स स्क्वायर प्लस टू एच एक्स वाई प्लस बी वाई स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो, यू फर्स्ट अफ अल आप बाहर करेंगे सम ऑफ द स्लोप, तो सही के पाइबे देखो, सहीटा पाइबे आप टू एच बाय बी, तापर प्रोडक्ट ऑफ द स्लोप कैलकुलेट करेंगे तो सेटा पाइबे ए बाय बी, तापर आपण माने इक्वेशन रे पुट करेंगे देखो एम वन एक्स माइनस वाई डिवाइडेड बाय एम वन स्क्वायर प्लस वन रूट ओवर इक्वल्स टू एम टू एक्स माइनस वाई डिवाइडेड बाय एम टू स्क्वायर प्लस वन रूट ओवर, तापर एठी आपण बाहर करेंगे एम वन वैल्यू एम टू वैल्यू पुट करेंगे एंड सॉल्व करेंगे, तो लास्ट को आपण माने ए इक्वेशन टा पाई परिवे। ठीक अच्छे, तो एई गुडा को आपण आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन। ठीक अच्छे, एगुडा को सिलेबस भितर पड़ेनि कहीं क्वाड्रेटिक, ता सहित से टू वेरिएबल्स रो जोटा कि आप सिलेबस रही ना। तो छाड़ गोटे गोटे क्वेश्चन तो पढ़ ही जाए सेमती। तो नेक्स्ट देखो, फॉर एनी पॉजिटिव इंटीजर एन सेवेन डिवाइड्स, कौटा को आप सेवेन डिवाइड कर, तो आप एन वैल्यू वन पुट करके देखी दिखुं। ठीक अच्छे, जदि सेकेंड में पुट करवा फर्स्ट पुट कले के थ्री रो स्क्वायर प्लस टू, तो इलेवेन आसन में डिविजिबल हो, सेकेंड जब पुट करेंगे सेटा आसो थ्री रो पावर थ्री प्लस टू रो पावर थ्री, 27 प्लस 8 दैट इक्वल्स टू 35, 35 मैंने सेवेन डिविजिबल हो, तो ऑप्शन बी टाइज राइट आंसर। तो ये क्वेश्चन तो पुट करके देखिपारे।
तापरे नेक्स्ट देखो इफ ए एंड बी आर द रियल नंबर सच दैट ए बी इज नॉट इक्वल टू जीरो देन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू। जदि ए बी माने प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर जदि जीरो हो तो फिर सही केस रे दुटा नंबर कौन हो नॉन जीरो हो बोथ ए एंड बी मस्ट बी नॉन जीरो ऑप्शन डी इज द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो व्हाट इज द नंबर ऑफ परमुटेशन ऑफ द लेटर्स ऑफ द वर्ड बनाना। तो ये आपंकर रिपीटिंग परमुटेशन आसो ठीक अच्छे जोटा पार्सीआली रिपीटेशन हुए तो देखो कतोटी आम पाखे लेटर्स अच्छे टोटल छटा अच्छे तो सिक्स फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय कौन आसो एटा तीन थर अच्छे मैंने थ्री फैक्टोरियल एंडटा दी थर अच्छे मैंने टू फैक्टोरियल या सल्व करेंगे सिक्स इंटू फाइव इंटू फोर इंटू थ्री इंटू टू इंटू वन डिवाइडेड बाय सिक्स इंटू टू सिक्स सिक्स कैनसल टू टू कैनसल तो यार भैल्यू आसो सिक्सटी सिक्सटी इज द रईट आंसर ठीक अच्छे। तापर देखो तो नेक्स्ट क्वेश्चन रीस्टेट द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद एन एप्रोप्रिएट कंडीशन सच दैट दे बिकम ट्रू। तो ये स्टेटमेंट को आम फिर से लिखा एंड एप्रोप्रिएट कंडीशन सहित देखो फर्स्ट ऑप्शन देला द स्टेटमेंट इज फॉल्स स्टेटमेंट तो फॉल्स नहीं ठीक अच्छे। सेकंड देला आमको एक्स प्लस वाइर होल स्क्वायर इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर देन एक्स वाई इक्वल्स टू जीरो। फर्स्ट ऑफ ऑल एप्रोप्रिएट कंडीशन कौन आम बाहर करवा देखो यहाँ को जब आम सल्व करवा कौन मिले आमको एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर तो यू युवाक कैनसल आउट हो तुमको मिले कौन टू एक्स वाई इक्वल्स टू जीरो। तो टू एक्स वाइटा केत जीरो हम से कहला एक्स इक्वल्स टू जीरो जदि एक्स इक्वल्स टू जीरो होते कौन वाई टू को जीरो हाँ पड़ो कि वाई टू को जीरो हाँ पड़ो तो आम कहीपर वाई इज नॉट इक्वल्स टू जीरो। तो आम कंडीशन कौन आसो देखो कंडीशन आसो वाई इज नॉट इक्वल्स टू जीरो एंड एक्स इक्वल्स टू जीरो जोटा आमको दिखाई ऑप्शन डी देखो एक्स प्लस वाइर होल स्क्वायर इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एंड वाई इज नॉट इक्वल्स टू जीरो देन एक्स इक्वल्स टू जीरो ठीक अच्छे। जदि वाईटा जीरो ना तो एक्स टाक जीरो हाँ पड़ो। तापर नेक्स्ट देखो द मिड पॉइंट ऑफ द लाइन जॉइनिंग ठीक अच्छे ये दुटा पॉइंट दिखाई मिड पॉइंट कौन आस फोर प्लस माइनस एट बै टू दैट इज माइनस टू एंड माइनस टू प्लस सिक्स तो फोर बै टू के टू आस तो माइनस टू कमा टू इज द राइट आंसर। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इफ आई एन इक्वल्स टू डी एन डिवाइडेड बै डी एक्स देन इक्वल्स टू एक्स एन लग एक्स एंड आई एन रैल्यू आमको दिखाई एन आई एन माइनस वन प्लस एन माइनस वन फैक्टोरियल देन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। तो ये क्वेश्चन टा किए किए कर या फिर करना करना ओके। सो ये क्वेश्चन टा को कमी करवा कहतु जल्दी से करवा कि पूरा लेंदी मेथड रे करवा केमती करने चाहते आप जल्दी करने चाहते कि लेंदी मेथड रे जल्दी ओके। सो जल्दी जल्दी करा तो आमको टी ऑप्शन रो हेल्प नाक पड़ो तो ऑप्शन रो हेल्प केमती ना देखो ये आमको एन दिखाई तो एन जगह एन जगह आम कौन करवा नंबर पुट करवा ठीक अच्छे। तो एन इक्वल्स टू मुझ सपोज करूँ वन पुट कली जदि एन इक्वल्स टू वन पुट करी तो मतलब कौन मिले डी बाई डी एक्स अफ एक्स लग एक्स तो यार डेरीवेटिव कौन आसो यार डेरीवेटिव आसो वन प्लस लग एक्स एति के तो बुझी आसो डेरीवेटिव आम कैलकुलेट कले तो वन पुट करके देखो कौटा आपको सैटिस्फाई करूँ फर्स्ट में देखो टू फैक्टोरियल आ तो ये तो कभी सैटिस्फाई ही करेंगे सेकेंड जब पुट करेंगे सैटा जीरो आ तो ये भी सैटिस्फाई करेंगे ठीक अच्छे ये भी सैटिस्फाई करेंगे तापर नेक्स्ट जब आम देखा देखो थर्ड एंड फोर्थ आपको सैटिस्फाई करूँ ठीक अच्छे। थर्ड एंड फोर्थटा सैटिस्फाई करूँ कहीं थर्ड में जब एन फैक्टोरियल रखे तो सी सैटिस्फाई करूँ ठीक अच्छे। देखो मुझ पुट करके देखा आपको थर्ड में जब आम एन फैक्टोरियल जगह वन रखीद तो आमको कौन मिले वन फैक्टोरियल इंटू लग एक्स प्लस वन ठीक अच्छे एति मिले तो सही आम के वन प्लस लग एक आटिस्फाई करूँ। फोर्थ में जब पुट करेंगे वन बै वन फैक्टोरियल लग एक्स प्लस वन ये भी सैटिस्फाई करूँ तुम्हें जानवे कमी कौटा हाँ तापर कौन करेंगे एन इक्वल्स टू टू पुट करके देखा जब एन इक्वल्स टू टू आसो तो सही आसो डी टू डिवाइडेड बै डी एक्स टू ये मिले एक्स स्क्वायर लग एक्स यार जदि डेरिवेटिव करेंगे फर्स्ट डेरिवेटिव कले कौन आसो देखो डी बाय डी एक्स ऑफ फर्स्ट डेरिवेटिव कले आसो एक्स स्क्वायर इंटू एक्स प्लस टू एक्स लग एक्स तो यार डेरिवेटिव केते पाइबे देखो डी बाय डी एक्स ऑफ एक्स प्लस टू एक्स लग एक्स एंड एक्स रो डेरिवेटिव वन आसो टू को कमन नहीं जातु एक्स लग एक्स रो डेरिवेटिव एवं आम कैलकुलेट करते वन प्लस लग एक्स तो यार भैल्यू आसो थ्री प्लस टू लग एक्स ठीक अच्छे। थ्री प्लस टू लग एक्स एति आसो तो टू पुट करके देखो थर्ड रे एंड फोर्थ रे तो जब टू पुट करेंगे तो यहाँ पाइबे आप टू फैक्टोरियल लग एक्स प्लस वन प्लस हाफ एति पाइबे ठीक अच्छे। दुटा टर्म जाए लिखा तो सही आसो टू इंटू लग एक्स प्लस थ्री बै टू तापर टू जब मल्टीप्लाई करदे से पाइबे टू लग एक्स प्लस थ्री देखो ये टर्मटा आसला कि नहीं टर्मटा आसला तो मैंने थर्डटा सैटिस्फाई करुच्छी
फोर्थटा सैटिस्फाई करनी कहीं वन बाय टू फैक्टोरियल हो तो यू आम राइट आंसरटा कौन हो थर्ड टाइम हो रईट आंसर ठीक अच्छे। थ्रीटा कमी है मैंने लिखे ना सेकेंड टर्म लिखे वन प्लस वन बै टू लिखे दुईटा टर्म एन रैल्यूटा टू टू नहीं आज मैंने दुईटा टर्म लिखे तो जदि जल्दी करने चाहते ये क्वेश्चन को तो एमती करा पड़ो अदरवाइज आप एनर्थ डेरिवेटिव करेंगे आईटू बाहर करेंगे। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आमको दिखाई तो सिग्नम फंक्शन एफ ऑफ एक्स आमको दिखाला कौन एक्स डिवाइडेड बाय मोड एक्स व्हेन एक्स इज नॉट इक्वल्स टू जीरो सेकेंडा देखा आमको माइनस वन व्हेन एक्स इक्वल्स टू जीरो तो से कहला फंक्शनटा कौ जगह डिसकंटिन्यूअस हम फंक्शन टा देखो जदि आम एक्स रो लेफ्ट साइड आउ राइट साइड रे कैलकुलेट कर लेफ्ट साइड रे आमको लिमिट माइनस वन मिल राइट साइड रे प्लस वन मिल फंक्शन रो वैल्यू केते आसछि माइनस वन आसछि तो देखो लिमिटा ही एक्जिस्ट करनी लिमिट एक्जिस्ट करनी मैंने जीरो रे ही फंक्शन टा कौन हो डिसकंटिन्यूअस हो ठीक अच्छे। तापर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इफ टू वेरिएबल एक्स एंड वाई आर इनवॉल्व इन अ लिनियर इक्वेशन देन इक्वेशन इज टू वेरिएबल लिनियर इक्वेशन कौन हो एक्स प्लस बी वाई इक्वल्स टू सी तो थर्ड ऑप्शन टाइम करेक्ट आंसर तो यहाँ तो इजी क्वेश्चन थी तो बुझी आसा सब क्वेश्चन या फिर किसी डाउट अच्छे कहतु।